ऑस्टियोआर्थराइटिस डे, राइट? सो इतना डेज क्यों सेलिब्रेट होता है आजकल? ऑस्टियोआर्थराइटिस डे बिकॉज द नंबर ऑफ पीपल सफरिंग हैज इंक्रीज्ड एंड द एज ग्रुप इज बिकमिंग लेसर एंड लेसर. पहले जो चीज को 60 आता था, अभी वो चीज लेट 30s में भी दिखाई दे रहा है. सो कैन एनीबडी गेस द रीजन फॉर दैट? एवरी मंथ वी हैव सम और द अदर डे, कभी ऑस्टियोआर्थराइटिस, कभी रूमेटिक आर्थराइटिस, कभी एंकी लूजिंग स्पॉन्डिलाइटिस. सो दिस ऑल दिस कम्स अंडर द न्यूरो मस्क्यूलर हेल्थ प्रॉब्लम्स. सो वाई हैज इट इंक्रीज टेनफोल्ड इन द करंट टाइम्स? Anybody from the chat box? Lack of sunlight, poor lifestyle, stress. Okay, but we are eating the best of things, right? Hamare paas sab kuch is much better than our ancestors. Then why are we suffering so much? Poor quality of food, busy lifestyle. Busy lifestyle should make you happy. Okay? And stress-free, busy, time hi nahi hai. Okay. प्रणय जी, आप अपना प्लीज चेक करिए. आई थिंक आई एम बीइंग हर्ड बाय द रेस्ट ऑफ द पार्टिसिपेंट, सो यू कैन लॉग आउट एंड लॉग इन अगेन. ओके, थैंक यू सो मच. सो वी नीड टू अंडरस्टैंड कि इन स्पाइट ऑफ द एनवायरमेंटल चेंजेस, कोविड आके गया, देर आर सो मेनी थिंग्स हैपनिंग इन आर एनवायरमेंट, बट फिर भी क्या आप अपने को ठीक रख सकते हैं? Is there a possibility that you can keep yourself according to your health conditions, keep yourself all right? Yes, there is a possibility. Jo bhi aapki current problems hai, usse bhi aap bahar nikal sakte hai, and you can also take a precaution and prevent these kind of diseases that might happen as you age. तो आई एम श्योर सब लोग जानना चाहेंगे कि क्या है ऐसी चीज. सो देर इज सम नेचुरल मेथड वी विल बी टॉकिंग अबाउट, बट द ओनली थिंग इज यू नीड टू टेक चार्ज ऑफ योर हेल्थ. इसमें सिर्फ और सिर्फ आप काम कर सकते हैं. देर इज एब्सोल्युटली नो एक्सटर्नल इंटरवेंशन. ओके, सो इफ यू गिव मी 2 मिनट्स ऑफ योर स्क्रीन टाइम, आई वुड लाइक टू शेयर my screen to tell you more about Ashtang Chikitsa. So do I have your screen time? Anybody? Can I have your permission to share with you some details about Ashtang Chikitsa? Jin logon ne camera on nahi kiya, please camera on kar le. Okay, just give me 2 minutes and I'll share my screen. Is my screen visible? Yes. Just a sec. Okay, so Ashtang Chikitsa, online therapy for neuromusculoskeletal problems. Namaste, and I welcome you all to the Ashtang Chikitsa webinar. My name is Rachna Bothra, and I'll be your host for today's webinar. I'm a part of an organization called Avisa Healing and Fitness Private Limited. In today's webinar, we will present to you a unique therapy for curing musculoskeletal problems that you or someone in your family may be facing, but have not yet found permanent relief despite spending a good amount of money on various treatments. Ashtang Chikitsa can also be used as a preventive method, jaisa ki maine pehle hi bataya, so that you make sure that your internal organs are functioning at their optimum levels. Now I'd like to introduce you all to Swami Raj Vibhuji, a rare Kumbhak yogi. Swami Raj Vibhuji has been transforming lives of thousands of people who have not found any relief even after years of allopathic treatment, not only in India, but Europe and the US as well.
So he has taken people out of chronic diseases like thyroid, heart, diabetes, and even life-threatening diseases like cancer, जिसका हम लोग सब जानते हैं कि कोई इलाज नहीं है दुनिया में. At Avisa Healing and Fitness, we are reviving Ashtang Chikitsa to address the structural issues of a human being. So when we say structure of the human body, the musculoskeletal system is one of them. How the structure of the human body can function in its best possible way, that's our purpose at Avisa Healing and Fitness. A profound way of addressing the aspects of a human body. Let's talk about who is this webinar for. Okay, aap logon ko bhi lag raha hoga ye kaisa question hai, ye webinar kiske liye, iska kya matlab. Yes, this webinar is only and only for people who are tired of temporary treatment and are looking for a natural and permanent solution. For people who want to take charge of their health and are ready to work on themselves to come out of their health problems patiently. So reversing neuromusculoskeletal problems with Ashtang Chikitsa, freedom from pain and medicine. Swamiji will talk about the 8 sharir, the softwares in the human body. वो 8 शरीर क्या है उसके बारे में डिटेल में आपको स्वामी जी के वीडियो से पता चलेगा. सो लेट्स सी व्हाट आर द 8 शरीर. सृष्टि शरीर, गर्भ शरीर, दोष शरीर, मर्म शरीर, प्रमाण शरीर, संख्य शरीर, प्रकृति एंड विकृति शरीर. अब प्रकृति और विकृति शरीर जो है that talks about the degeneration and the regeneration factor in the body, which is our main concern in the neuromusculoskeletal problems. Ashtang Chikitsa can cure a lot many diseases because the list goes on and on, but these are a few problems which we see commonly happening among the participants. Knee pain, lower back pain, hip issues, pain in the leg, drop foot, spine related issue, slip disc, disc bulge, weak spine, spondylitis, frozen shoulder, drooping shoulder, tennis elbow, rheumatoid arthritis, osteoarthritis, osteoporosis, dislocation, naturopathy, nerve issue. Let's hear from Swami Raj Vibhuji ki kaise aap natural method se apne aap ko apne current health condition se bahar nikal sakte hain. Thank you so much for listening to me patiently. Now I would just like to share with you how we are going to proceed in the webinar. Iske baad aap sunenge the recorded video of Swami Raj Vibhuji, जिसके बारे में आपको पता चलेगा कि अष्टांग चिकित्सा में हम क्या ऐसा करवाते हैं जिससे आप अपने हेल्थ प्रॉब्लम से बाहर निकल सकते हैं. देन वी विल बी इनवाइटिंग समबडी टू शेयर द जर्नी ऑफ अष्टांग चिकित्सा विथ यू. उसके बाद हम लोग प्रोग्राम डिटेल शेयर करेंगे एंड लास्ट बट नॉट द लीस्ट स्वामी राज विभूजी हिमसेल्फ विल बी ज्वाइनिंग अस लाइव टू talk about all the question and answers that you have. Jo bhi aapka questions hai, please write down in the chat box along with your name and number. We will take it up in the last end of the webinar. Thank you for listening to me. Namaste and over to Anil. So let's start. Neuromusculoskeletal problem. We are talking about neuromusculoskeletal problem. आपके शरीर में हड्डियों का, मांसपेशियों का और नसों का जो गठजोड़ होता है, दे एक्चुअली क्रिएट एवरी मूवमेंट इन योर बॉडी. आपके शरीर में वही मूवमेंट क्रिएट करना है. सो आई विल टेक वन एग्जांपल एंड लेट्स गो अहेड अंडरस्टैंडिंग व्हाई प्रॉब्लम हैपेंस एंड व्हाट इज द सॉल्यूशन. मैं एक एग्जांपल से शुरू करूंगा
और उसको लेके हम समझेंगे. सो सपोज व्हाट इज द मोस्ट कॉमन प्रॉब्लम एट दिस पॉइंट ऑफ टाइम. सबसे कॉमन प्रॉब्लम क्या है आज के समय? नी पेन. लेट्स टेक नी पेन एज एन एग्जाम्पल एंड अंडरस्टैंड व्हाट वी आर टॉकिंग अबाउट. हम बात क्या कर रहे हैं उसके बारे में नी पेन से स्टार्ट करते हैं, राइट. सो सम पर्सन हु गॉट एन इंजरी इन वन ऑफ द नीज विल गेट अ नी प्रॉब्लम इन दैट लेग, है कि नहीं. अगर एक नी इंजरी किसी का हो जाता है तो वो उस घुटने में उसको परेशानी होगी. और अ स्पोर्ट्स पर्सन हु हैज समहाउ डैमेज्ड वन नी, एक अगर घुटने को किसी तरीके से एक स्पोर्ट्स के पर्सन ने, एक बंदे ने अगर डैमेज कर दिया है तो वहां पे प्रॉब्लम आएगी. बट दैट इज लोकलाइज्ड प्रॉब्लम. डज एवरीबडी हैज डैमेज देयर नीज? क्या सभी ने अपना नी डैमेज कर दिया? नो. पीपल आर गेटिंग इनटू, स्टिल गेटिंग इनटू प्रॉब्लम. देन व्हेन यू गो टू द डॉक्टर विथ योर नी प्रॉब्लम, जब आप एक डॉक्टर के पास जाते हैं अपने घुटने की प्रॉब्लम लेके, and the most common thing that you hear is degeneration in the joint. जो सबसे common चीज है, जो सबसे पहले डॉक्टर बोलता है, वो तो आपके घुटने घिस गए हैं, isn't it? Degeneration. So the next thing can be degeneration. यानी कि आपके नी घुटने में जो cartilage था वो बन नहीं रहा, वो घिस रहा है, वो प्रॉपरली बन नहीं रहा, उसको बनना भी चाहिए था, रीजनरेशन भी होना चाहिए. रीजनरेशन इज ऑल्सो अ पार्ट ऑफ दिस ह्यूमन सिस्टम, बट रीजनरेशन इज नॉट हैपनिंग प्रॉपरली, डीजनरेशन इज हैपनिंग. दूसरा कारण हो गया. नाउ सम पर्सन गोज टू अ डॉक्टर विथ अ सोलोन नी, इन्फ्लेमेशन इन द नी, लालीपना है उसके घुटने में, इन्फ्लेमेशन है, सूजन है. द डॉक्टर विल स्टिल से There is a localized problem at the knee. वो करेगा एक्सरे करा लो, वो कहेगा जाके स्कैन करा लो, सीटी स्कैन करा लो, एंड ही वुड ट्राई टू सी द प्रॉब्लम देयर इटसेल्फ. वहीं पे वो प्रॉब्लम ढूंढने की कोशिश करेगा और सोल्यूशन ढूंढने की कोशिश करेगा. बट डू यू नो वाई इन्फ्लेमेशन हैपन इन योर बॉडी? वाई इन्फ्लेमेशन, इन्फ्लेमेशन क्यों होता है, सूजन क्यों आ जाती है आपके जोड़ों पे? शायद आपका लिवर ठीक नहीं है. If your liver gets impacted, there will be inflammation in the body. If your digestion is not proper, there will be inflammation in the body. Third thing, if there is an increased uric acid in your body, your kidney is not functioning properly, then also there will be inflammation. So, kya iska reason dhunda gaya aapke liye? Why this inflammation is happening? No. So, even if you go for a liver test, liver will not show any sign of damage till it gets damaged to 95%. 95% जब तक liver का damage नहीं होगा, तब तक liver के test में कुछ भी नहीं आने वाला. So your problem will remain undiagnosed. Usually these diagnoses are not done. तो inflammation क्यों है? यहाँ पे आपके joint में problem क्यों? Because there is a liver problem. Because there is a kidney problem. Because there is an issue with digestion. Now, Rachanaji said, after menopause, osteoporosis, osteoarthritis is very common. Yes. What does it mean also? Aapka ghutna ke dard ka reason kya ho sakta hai? Hormone imbalance, isn't it? Another reason is hormone imbalance. Hormone imbalance hoga, tab bhi aapke ghutne mein dard aayega, kamar mein dard aayega. Lower back pain and your knee pain can happen. So what are you doing to balance your hormones? There is no way. Koi tarika nahi hai. Now if the osteoporosis has happened, haddiyan agar brittle ho gayi, kamzor ho gayi hain, porous ho gayi hain, bahut jaldi tootne ki aashanka rehti hai iske andar. If they have become brittle by calcium, how many people have come out of osteoporosis by taking calcium? Not even a single example. Ek bhi example nahi hai. Rather, do you know if you take long-term calcium, the chances of breast cancer will increase by 200%. So I'm just trying to tell you, don't see problem as a localized deficiency or kind of a breakdown at a localized position. The discrepancy at a localized position is not the only way to look at a problem. It can happen due to many reasons.
सो व्हाट वी आर टॉकिंग अबाउट इज देर आर एट मेजर फैक्टर्स, आठ कारण हैं बिकॉज ऑफ विच वन प्रॉब्लम हैपन्स, जिसकी वजह से एक प्रॉब्लम आती है. सो इफ यू रियली वॉन्ट टू कम आउट ऑफ प्रॉब्लम देन यू विल हैव टू वर्क अपॉन दिस एट फैक्टर्स, आठ कारणों पर काम करना पड़ेगा. दिस इज अष्टांग चिकित्सा. Now, in the last 50 years, पिछले 50 साल 100 साल तक का आप ले जा सकते हैं. There is example for that. Nobody has come out of their issues. घुटने आज तक किसी के ठीक नहीं हुए ना. Nobody has come out of their knee problem. ज्यादा से ज्यादा to the extreme, what the doctor will say, do a knee replacement. अपने घुटने बदलवा लीजिए. So what does it mean? It cannot be treated. According to the मॉडर्न ट्रीटमेंट इट कैनॉट बी ट्रीटेड, ये ठीक हो ही नहीं सकता. सो आई वुड टेल यू टू रिमेंबर योर ग्रैंडफादर ग्रैंडमदर, अपने दादा दादी नाना नानी को याद करें सर. क्या उनको इतनी एज में प्रॉब्लम थी? डिड दे हैव प्रॉब्लम एट दिस एज? नो. सो व्हाई डिटेरियोरेशन और द प्रॉब्लम वॉज नॉट हैपनिंग एट दैट टाइम टू दिस स्केल? इस स्केल में उस समय प्रॉब्लम हो ही नहीं रही थी. आज क्यों हो रही है? Because the system has gone weak and we are not doing anything on this human body to strengthen it. Isko mazboot karne ke liye, strong karne ke liye, hum koi kaam nahi kar. So let's start. Ashtang Chikitsa. The first thing, when I'm talking about sharira, the word sharira means body and mind both. Jab main aapko bolunga sharira, iska matlab body as well as mind. Because in कुंभक पद्धति, इन कुंभक कलाचार और आयुर्वेद कलाचार, इन योग कलाचार, देर इज नथिंग कॉल्ड एज माइंड सेपरेटली. इट्स ऑलवेज शरीर. बोथ बॉडी एंड माइंड कॉम्प्लेक्स इज कॉल्ड एज शरीर. मैं एक एग्जाम्पल दूं आपको. लेट्स टेक एग्जाम्पल. ओपन योर माउथ एंड ट्राई टू थिंक. अपना मुंह खोलिए और सोचने की कोशिश कीजिए. ओपन योर माउथ एंड ट्राई टू थिंक. Oh, it becomes difficult. 50 किताबें पढ़ लीजिए, दिमाग को रोकने का कोई तरीका नहीं मिलेगा. And just a little bit, if you know how it works, ये काम कैसे करता है, अगर ये आपको मालूम चल गया तो एकदम से पकड़ लेते हैं. You just catch it then and there. तो मुंह खोल के आप सोच नहीं पा रहे. So is your action and your mind different? Is your body and mind different? No, it is not different. ये अलग नहीं. So your body and mind complex constantly strives to live. ये आपका शरीर हमेशा एक जद्दोजहद में रहता है जिंदा रहने के. हाँ या ना? So there is something called as prakriti, new cellular formation. नए नए cells और tissues आपके शरीर में बनते हैं. And there is another aspect called vikriti. Lot of cells which has aged, they die. बहुत सारे ऐसे सेल्स और टिश्यू जो आपके शरीर में काम नहीं कर पा रहे ठीक से, वो खत्म हो जाते हैं. After a certain time period, certain age, they wear off. This is wearing off is called as vikriti and production is called as prakriti. Right? ये दो चीज हमेशा चल रही है. There has to be a balance of these two things, manufacturing and release. ये दो चीजें हमेशा बैलेंस में होना चाहिए. नाउ आई एम गिविंग यू अनदर एग्जांपल. वी विल टेक एग्जांपल सो दैट यू अंडरस्टैंड व्हाट आई एम सेइंग. बहुत सारे एग्जांपल लेंगे समझने के लिए कि हम क्या बोल रहे हैं. ये दीज आर थिंग्स यू नो ऑलरेडी बट यू आर नॉट पेइंग अटेंशन टू योर बॉडी. आप ये चीज जानते ही हैं मगर वहां पर ध्यान नहीं जा रहा आपका. सो व्हेन देयर इज अ पोल्यूटेड एरिया, यू एंटर अ पोल्यूटेड एरिया, एक बहुत ही प्रदूषित जगह पे आप जाते हैं. If you watch your breath, अगर अपनी सांसों को जरा ध्यान दे सांसों पे, what happens more, inhalation or exhalation? जरा सोचिए, please think about it, because your body is the primary responsibility. क्या करते हैं आप? ज्यादा inhale करते हैं, ज्यादा exhale करते हैं? ज्यादा सांस लेते हैं, छोड़ते हैं? ज्यादा छोड़ते हैं आप, लेना नहीं चाहते हो. Your body doesn't want to. अगर धुआं कहीं भरा है तो आप देखेंगे आपकी सांस रुक जाती है. You don't take in. You try to exhale more. If you get tired, अगर आप थक जाते हैं, what is tiredness? थकना क्या हुआ? Lot of toxins in the body, isn't it? What do? You do long exhalation.
दिस इज वॉट यू डू, यू डू लॉन्ग एक्सहेलेशन, लेस इनहेलेशन. नाउ फॉर हॉलीडेज इफ यू गो टू अ हिल स्टेशन, अगर हॉलीडे के लिए आप हिल स्टेशन में गए, वॉट हैपन्स मोर, इनहेलेशन और एक्सहेलेशन? इफ यू ऑब्जर्व यू इनहेल मोर. जब भी आपके शरीर में सही सिचुएशन मिलती है, देर इज अ राइट सिचुएशन, योर बॉडी वॉन्ट्स टू मैन्युफैक्चर मोर, इट इनहेल्स मोर. वेन देर इज अ बैड सिचुएशन, योर बॉडी वॉन्ट्स टू थ्रो आउट मोर, आपका शरीर चीजें बाहर निकालना चाहता है, मोर एक्सहेलेशन. सो हाउ इज योर एनवायरमेंट, नियर बाय एनवायरमेंट, आपने आसपास के वातावरण का क्या हाल किया? आपने नहीं, मैं तो कहूंगा सभी ह्यूमैनिटी, आई एम जस्ट टॉकिंग अबाउट ह्यूमैनिटी, आई एम जस्ट सेइंग इट इन दैट वे, हमने क्या किया वातावरण का, खराब कर दिया. डू यू थिंक योर बॉडी वॉन्ट्स टू इनहेल मोर और एक्सहेल मोर? इट वॉन्ट्स टू इनहेल लेस एंड एक्सहेल मोर. सो इज कंस्ट्रक्शन हैपनिंग मोर और डिस्ट्रक्शन हैपनिंग मोर? लॉट ऑफ डिस्ट्रक्शन, नो कंस्ट्रक्शन. सो आपके घुटने घिसेंगे कि नहीं घिसेंगे? बन तो रहे नहीं, आपने सिचुएशन नहीं छोड़ी. व्हाट काइंड ऑफ फूड यू आर ईटिंग, भोजन कैसा करना चाह रहे हैं? जेनेटिकली मॉडिफाइड फूड, इजंट इट? योर बॉडी डजंट वांट टू टेक इट, लेना नहीं चाहता, कभी कभी उल्टी कर देता है, बाहर निकाल देता. योर बॉडी प्यूक्स इट आउट ऑल्सो समटाइम्स, वो बाहर निकालना चाहता, इट डजंट वांट टू टेक इन. सो रीजनरेशन विल हैपन मोर और डीजनरेशन विल हैपन मोर? डीजनरेशन विल हैपन मोर एंड कोरिलेटेड विद द सिचुएशन, इसीलिए आपके ज्वाइंट्स घिस रहे हैं, उनमें दर्द आ रहा है. रीजनरेशन नहीं हो रहा, नई चीजें नहीं बन रही, घिसे जा रहे हैं. सो देयर इज एन इम्बैलेंस ऑफ प्रकृति एंड विकृति. इसका बैलेंस होना चाहिए था, मगर ये बैलेंस नहीं. सो ये दो का अगर आप बैलेंस नहीं बनाएंगे, देयर इज नो चांस ऑफ रिकवरी. सो व्हाट आर यू डूइंग टू क्रिएट अ बैलेंस ऑफ दीज टू थिंग्स? You are not doing anything. तो अपना ट्रीटमेंट करेंगे नहीं तो होगा कैसे? फर्स्ट ऑफ ऑल, सो दिस इज द फर्स्ट थिंग दैट वी नीड टू गेट टू, अ बैलेंस ऑफ प्रकृति एंड विकृति, अ बैलेंस ऑफ रीजनरेशन एंड डीजनरेशन, एंड देयर इज अ मेथड टू डू इट. इसका एक तरीका है करने का. अगर आप अपने आप को बचाना चाहते हैं, व्हाट यू डू? Somebody is hitting you, कोई आपको मार रहा है, यू फील डैमेज ना, यू थिंक देर विल बी अ डैमेज. What do you do? क्या करते हैं आप? सांस रोक के टाइट कर लेते हैं अपने आप को. You hold your breath and tense your body, isn't it? Yes or no? आप जानते हैं इस बात को, ऐसा नहीं है वो. Whatever I am saying, you know it already. तो आप सांस रोक के बचाते हैं ना. अगर हॉरर मूवी देख रहे हैं, if you are watching a horror movie, there are certain scenes that you don't want to watch. देखना नहीं चाहते ना, हाथ रख लेते हैं आंखों पे. एक बच्चे को देखो, see a kid, the kid will close the eyes. So you hold your senses also to protect yourself. अपने आप को बचाने के लिए अपनी दृष्टि को, कहीं पे खराब स्मेल आया तो आप रोक लेते हैं ना सांस. You hold your breath. If there is a bad sound, you close your ears. आप नहीं सुनना चाहते इसको. You hold your senses. So holding your breath, holding your senses is called as kumbhak. इसको नाम दे रहे हैं हम. So it is not just breath hold. It is the hold of senses also. आपकी पंच तन्मात्राएं जो है, शब्द स्पर्श रूप रस गंध, all the five senses, you hold the senses to protect yourself. So there is a way of creating more prakriti and balance out the vikriti. You can't stop vikriti. देखियो, देखिए आप degeneration stop नहीं कर सकते. This is a natural process of life. You will age, but you must age gracefully. ठीक है, तो हाउ टू बैलेंस विकृति? देर इज अ मेथड टू बैलेंस विकृति. अष्टांग चिकित्सा विल गिव यू दैट मेथड टू एनहांस प्रकृति एंड बैलेंस द विकृति. सो देन नेक्स्ट थिंग, व्हेन देर इज अ रीजनरेशन, कोई नई चीज पैदा हो रही है, सो इट विल एक्सपैंड, इजंट इट? वो फैलेगा. एक शिशु इतना छोटा सा पैदा होता है, देर इज अ लिटिल इन्फेंट विच गेट्स बॉर्न एंड देन द इन्फेंट एक्सपैंड्स, इजंट इट? This expansion factor is called as samkhya. The real word for expansion is samkhya or proportionate expansion. This is called as proportionate expansion.
सही तरीके से संतुलित विस्तार, इसको क्या कहेंगे, संतुलित विस्तार। सपोज योर वन हैंड बिकम्स लॉन्ग द अदर हैंड रिमेन्स शॉर्ट, एक हाथ लंबा हो गया एक हाथ छोटा रह गया, विल यू गेट जॉइंट प्रॉब्लम इन वन ऑफ द शोल्डर्स, आपको एक शोल्डर में जॉइंट प्रॉब्लम आएगी ना। सो इफ यू हैव वन लेग अ लिटिल लॉन्गर देन द अदर लेग, एक पांव ज्यादा लंबा है दूसरा पांव थोड़ा छोटा है, सो यू विल गेट नी पेन इन वन लेग, आपके एक पांव में नी पेन होगा, यू विल गेट हिप पेन एट वन साइड ऑफ द हिप इफ योर बॉडी इज नॉट अलाइंड, द राइट साइड एंड द लेफ्ट साइड इज नॉट अलाइंड, यू विल गेट अ प्रॉब्लम, न्यूरो मस्कुलो स्केलेटल प्रॉब्लम। अगर आपकी एक मसल्स खिंच गए बिकॉज ऑफ अनइवन एक्सपेंशन, स्किन ढीली हो जाती है ना, स्किन बिकम्स फ्लैबी व्हेन देयर इज एन अनइवन एक्सपेंशन, यू गेट स्ट्रेच मार्क्स, इजंट इट, यू नो व्हाट इज स्ट्रेच मार्क, यू गेट स्ट्रेच मार्क बिकॉज देयर इज एन अनइवन एक्सपेंशन, असंतुलित विस्तार अगर होता है तो भी आपकी बॉडी में प्रॉब्लम आ सकती है, एट मसल्स एट जॉइंट्स, आपकी मांसपेशियों में प्रॉब्लम आ सकती है, मांसपेशियां फट सकती है, आपके जॉइंट में प्रॉब्लम आ सकती है ना वहां पे। सो डिस अलाइनमेंट, इफ यू सी एट दिस पॉइंट ऑफ टाइम मोस्ट ऑफ द पीपल डू नॉट इवन वॉक स्ट्रेट, द वे वी आर सिटिंग द वे वी आर लिविंग आवर लाइफ वी डोंट इवन सिट स्ट्रेट, कितने लोग सीधा बैठते हैं, यू ऑलवेज टेक अ बैक रेस्ट, इजंट इट। सो देयर इज ऑलवेज, देयर विल बी, इफ यू डोंट यूज योर बॉडी proportionately there will be disalignment, और आपकी joint problem disalignment की वजह से भी हो सकती है। There are three basic disalignment that happens in the body, तीन basic disalignment है, नाभि, your navel can get disaligned, we call it dharan, your chest can get disaligned, आपकी छाती disalign हो सकती है, that part is called as kaudi, and your legs can get disaligned, आपके जांघे डिसअलाइन हो सकती है, that is called as नले in the local terminology, नाभि कौड़ी नले। Now if your नाभि if your navel get disaligned you'll get into digestive issue metabolic issue, आजकल डायबिटीज बहुत हो रहा ना, आजकल डायबिटीज बहुत हो रहा, do you know one of the reason of diabetes is disalignment of the navel, but nobody is correct it. If you have asthma or allergies, respiratory disease, corona is also a respiratory thing. People's respiratory capacity is going down because of the disalignment of kaudi or the chest factor, and the disalignment of the thighs or the legs will get you into hip problem, knee problem, ankle problem, sciatica, those kind of things. So what are you doing to balance it? आप क्या कर रहे हैं इसको बैलेंस करने के लिए? तो एक काम कर रहे हैं, लेट्स सी हाउ डू वी बैलेंस, हम बैलेंस कैसे करते हैं देखें जरा, अपने दाएं हाथ को पकड़ लें, होल्ड योर राइट हैंड ओवर द टॉप एंड ट्राई टू पुल इट, खींचने की कोशिश करें, जस्ट पुल ऑन द लेफ्ट साइड, बाईं तरफ खींचने की कोशिश करें, व्हेन यू पुल व्हाट डू यू डू, ये जोर लगाने के लिए आप क्या करते हैं, यू होल्ड योर ब्रेथ, यस और नो, सांस रोकी आपने, even if you have to align yourself, what is the basic key, wo kunji kya hai, wo chabi kya hai, it is kumbhak, it is holding your breath. So if you use breath hold in a particular manner you can align the whole body, that is what we teach in ashtanga chikitsa, how to align your body, and once your body is aligned you will feel very light, aapko halka mehsoos hoga, you lose excess of weight, जो भी आपके शरीर में बचाने के लिए शरीर ने कुछ भी किया है वो आपका ठीक हो जाएगा। So samkhya शरीर, this is the second factor. Now again, if you have to align or samkhya, if you have to correct the samkhya, you have to use kumbhak. Now let's go. Let's go to the third part, pramana. Now one more thing in samkhya, what I want to actually tell you that there is a way of doing a movement and holding the breath. Agar aapko tarika pata hai na, how to align, how you want to align your navel, how you want to align, how you can align your chest,
अगर ये तरीका पता है ना, देन ओनली यू विल बी एबल टू अलाइन. सो इट नीड्स अ लिटिल कमिटमेंट, एक थोड़ा कमिटेड एटमोसफेयर चाहिए होता है उसके लिए. दैट इज व्हाई वी टीच इट इन द क्लास, हम क्लास में सिखाते हैं. द फोर्थ एस्पेक्ट, प्रमाण शरीर, प्रकृति विकृति संख्या प्रमाण. चौथे पे आ गए हम, प्रमाण. प्रमाण मीन्स डेंसिटी, इसका मतलब होता है डेंसिटी, गुरुत्व, भार, डेंसिटी. इसी को धातु भी कहते हैं, वी कॉल इट धातु. देर आर डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स ऑफ टिश्यू इन योर बॉडी, इज़न्ट इट? आपके शरीर में अलग अलग तरीके के कोशिकाएं हैं. लाइक बोन इज वेरी मच डेंस, हड्डी जो है वो बहुत भारी होती है. योर मसल्स इज लेस डेंसर देन योर बोन, आपकी जो मांसपेशियां हैं वो उससे कम घनत्व है उसमें. और आपके फैट में, एडिपोज टिश्यू जिसे कहते हैं, योर फैट मसल, वो योर फैट टिश्यू और एडिपोज टिश्यू इज वेरी लाइट कंपेयर टू द मसल्स एंड बोन्स. जिनके शरीर में मसल ज्यादा होगा उनका वेट ज्यादा होता है. पीपल हु हैव डेंसर बोन्स एंड मसल्स, देयर वेट इज हाई इवन दो दे आर लीन. वो पतले होने के बाद भी उनका भार ज्यादा होता है. सो देर आर डिफरेंट काइंड ऑफ टिश्यूज, देर आर, दिस इज कॉल्ड ए सप्त धातु. सेवन डिफरेंट डेंसिटी टिश्यू की है आपके शरीर में. देर आर सेवन डिफरेंट डेंसिटीज, टिश्यू ऑफ डिफरेंट डेंसिटीज. रस, रक्त, मांस, मेद, अस्थि, मज्जा, शुक्र, these are seven densities. ये अलग अलग भार के tissues हैं. If the density becomes less, if you lose the density, your organ functioning will not happen properly. आपके अंदर जितने भी organs हैं, heart, liver, lungs, kidney, ये जितने भी organs हैं ना, इनको काम करने के लिए there is a density required. So we are losing on the density of our organ. Hamari organ weak ho rahi. What is diabetes? Your pancreas is not functioning properly. Your liver is not functioning properly. What is hypothyroidism? Your thyroid gland is not functioning properly. Hana? It has also a relation with liver. What is kidney disease? Your kidney is not functioning properly. Organ damage aajkal jyada hai. You will see more chronic disease are there. Hana? Organs are related disease. So, how do you correct your organ? Suppose there is a joint pain due to liver dysfunction. Liver ke karan aapke sharir mein joint pain, inflammation. So you will have to correct the liver. Aapko liver theek karna padega. Is there a medicine to correct liver? No. There is no medicine to rejuvenate your organ. Aaj tak koi dawai nahi bani hai. Aapke heart ko theek karne ke liye, aapke kidney ko theek karne ke liye, aapke liver ko theek karne ke liye, aapke pancreas ko theek karne ke liye. आपके लंग्स को, देर इज नो मेडिसिन, देर के नॉट बी अ मेडिसिन, दवाई हो ही नहीं सकती है. सो यू विल हैव टू वर्क इंटरनली, आपको अंदर काम करना पड़ेगा. अंदर आप काम कैसे कर सकते हैं? बाहर तो कर सकते, यू कैन डू एक्सरसाइज, यू कैन डू वेट ट्रेनिंग, इजंट इट? बट पीपल इन टू स्पोर्ट्स एंड वेट ट्रेनिंग एंड एक्सरसाइज, दे ऑल्सो गेट डायबिटीज, दे ऑल्सो गेट हार्ट अटैक. 40-40 साल के जवान जो है वो बॉडी बिल्डर्स, वो हार्ट अटैक आ रहा है. Exercise cannot rejuvenate your organ. Exercise से आपका heart strong नहीं होने वाला. So how will it happen? ये होगा कैसे? Should we do a little experiment? एक experiment करें. Now keep your left palm like this. अपने बाएं हाथ को ऐसा रखें. दाएं मुट्ठी बांध ले दाएं हाथ से. Make a fist from the right hand. Keep your left palm like this and try to push your left palm very hard. जोर से धक्का दीजिए अपने बाएं हाथ को. Push कीजिए. जोर से push कीजिए. How do you create this strength of pushing? ये जो शक्ति आप create कर रहे हैं, जो strength पैदा कर रहे हैं धक्का देने का, कैसे कर रहे हैं? You are holding your breath behind. करके देखिए दोबारा. Again, do it again. See, push it hard. You hold your breath. सांस रोकते आप, but सांस रोक के by holding the breath, where are you creating the trigger? वो trigger कहाँ? वो effort कहाँ create कर रहे हैं? Here, यहाँ पे कर रहे हैं effort, बाहर कर रहे हैं. External effort डाल रहे हैं ना, you are making an external effort. By holding your breath, you are making an external effort. So when you lift something, तो ये भार आप उठाते हैं. So how do you lift weight? Weight कैसे lift करते हैं? You hold your breath. You can't lift weight without holding your breath. You hold your breath and you, when you lift weight with the right hand, suppose कीजिए आप दाएं हाथ से weight उठा रहे हैं, the trigger goes to the right hand muscles. दाएं हाथ के muscle में trigger चला जाता है. And this becomes strong. Your right hand muscle grows. ऐसा ही होता ना, bodybuilding ऐसा ही होता ना. This is what, how weight training and bodybuilding happens. Isn't it?
So by holding the breath, you are creating an external trigger. Now, very important part of this webinar. You hold your breath and do not move your body. What will happen? आप सांस रोक लें, अपने शरीर को बिल्कुल ना हिलाएं. क्या होगा? What will happen? You are not creating an external trigger. अब बाहरी दिशा नहीं दे रहे हैं. तो कहां जाएगा ये? Direction कहां जाएगा? Internally, your heart rate will increase. आपके heart beat से हो जाएगी ना? गर्मी लगने लग जाएगी शरीर. You start sweating after some time. पसीना आ जाएगा. Where did the trigger go? Inside. So by breath hold, you can create an internal trigger. Can you direct it towards your heart, towards your liver, towards your kidney, towards your thyroid, towards the other organ and make it strong? इसके अलावा कोई चारा नहीं है. देख लीजिए. How you made one hand more stronger than the other? एक हाथ कैसे आपका ज्यादा ताकतवर हो गया दूसरे से? Because you worked with that hand more, isn't it? आपने उस हाथ से ज्यादा काम किया. And how did you work? Breath hold and direction. Breath hold and direction. That hand became strong. So if you do breath hold and direction inside, that organ will become strong. This is the only way. There is no other way. So how you can make rejuvenate your liver? How you can make your liver strong? How you can make your heart strong? By us creating a specific direction. This is Kumbhak therapy, which is a part of Ashtanga Chikitsa. So how do you correct the Pramana Sharira or the organ body? By creating an internal trigger. ठीक है? तो और दूसरा तरीका, there is no medicine for that. कोई दवाई नहीं है उसके लिए. And there cannot be a medicine. उसको कोई दवाई बन नहीं सकती. So at this point of time, everybody's organ is getting weak. Not even people like you. For youngsters also, छोटे बच्चों के भी organ weak हो रहे हैं. इस वक्त ये जरूरी है कि अंदर अंदरूनी काम किया जाए. It is important to work inside and rejuvenate your organ, make your organ strong. Now let's come to the other part, which is marma. Your organ, muscles, bones, they all work together, isn't it? Aapka heart, aapke muscles, your nervous system, muscles, bones, they all work together. If you take out heart, you will not be able to move. You will not be able to live. If you take out liver, you will not be able to live. So they all work together. So there are junctions. Aisi jagah hai jahan pe ki मूवमेंट होती है. देर आर जंक्शन, मसल एंड नर्व जंक्शन, मसल एंड बोन जंक्शन, टू बोन्स एंड देर इज अ जंक्शन. ऐसा ही है ना, दो हड्डियों के बीच में एक जोड़ है. ऑर्गन आपकी आंतों के बीच में, लंग्स, ऑर्गन्स एंड द एक्सटर्नल बॉडी इज कनेक्टेड. ये सब जुड़ी हुई है कहीं ना कहीं जुड़ी हुई. ये जो जंक्शन पॉइंट है, दिस जंक्शन पॉइंट ऑफ द वेरियस ऑर्गन्स इज कॉल्ड एज मर्मा. If this junction point is okay, lubricated and flexible, you can perform better. अगर ये junction point ठीक से काम कर रहे हैं, ठीक से movement कर रहे हैं, तो आपका शारीरिक movement ठीक से होगा. Your organ function will happen properly. So these are called marmas. So marma needs a constant rejuvenation. इनसे इनको कॉन्स्टेंटली एक तरीके से मूवमेंट देना पड़ता है. टू कीप इट फाइन, वी नीड टू एक्चुअली कीप मेक द मूव इन अ पर्टिकुलर वे कॉन्स्टेंटली. फॉर एग्जाम्पल, आई एम गिविंग अनदर एग्जाम्पल. इफ यूर मर्मास आर नॉट फंक्शनिंग, देर आर टू काइंड ऑफ सर्कुलेटरी मूवमेंट इन योर बॉडी. आपके शरीर में दो तरीके का मूवमेंट का, ब्लड सर्कुलेशन एंड लिम्फ सर्कुलेशन. ऐसे मान के चलिए, जस्ट थिंक अबाउट इट, देर आर टिश्यूज एंड सेल्स, आपकी कोशिकाएं हैं. The waste product gets thrown out of their walls. वो अपने बाहर अपना waste छोड़ देते. And by movement of tissues and cells, these waste product comes to a certain place called joints or lymph node. अंग्रेजी में उनको lymph node कहते हैं. All your joints are lymph node. आप ऐसे कटकाते हैं तो आवाज आती है ना. If you just tense the joints, there will be a sound. Tack se awaaz aayegi na. Kya hua? Gases release hu. There is a release of gases and toxins. So it only happens through movement. Wo bina movement ke nahi hoga. Blood circulation can happen without movement. Because there is a pumping organ. Ek heart hai jo blood circulation karwa raha hai. Lymph ka koi circulation nahi karwa raha. It will only happen by movement of the body.
So if you move the body in a particular way, these toxins, they go out of the body. There is a constant rejuvenation of cells. इंटरनल एनवायरमेंट साफ बनेगा आपका तभी देर विल बी प्रकृति न्यू सेल्युलर फॉर्म बेटर सेल्युलर फॉर्मेशन. अगर वो एनवायरमेंट ठीक नहीं होगा तो रॉन्ग सेल्युलर फॉर्मेशन कॉल्ड एंड दिस इज कॉल्ड एज कैंसर. गलत सेल बनते हैं तो कैंसर कहते हैं ना उसी को. सो बिकॉज ऑफ एन इंटरनल एनवायरमेंट कैंसर हैपन्स बिकॉज ऑफ अ कैंसरस एनवायरमेंट. और उसके लिए इफ यू वॉन्ट टू कम आउट ऑफ दैट देन देर शुड बी constant rejuvenation of marma. So isme hum marma ashtanga chikitsa mein, there is a part in ashtanga chikitsa, there is a part called as anganyasa and marma vinyasa, which actually works upon, there is a particular movement in a particular way with a particular kind of breathing. It's a part of ashtanga chikitsa. Now go a little further. Now everything is ready for functioning, na? Tissues, organ, joint, marma, sab kuch tayyar ho gaya. Now you function, you live your life, you do movement, you do function. Kaam hota hai na? So function, there are three things which are attached to function. Teen cheeze hai function ke saath mein jude. Material, energy and movement. Function means three things. Material, energy and dynamism. Isi ko kehte hai, kapha, pitta, vata. This you must have heard of. आजकल तो बहुत सारी यूनिवर्सिटी चलती है, व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी, फेसबुक यूनिवर्सिटी, यूट्यूब यूनिवर्सिटी. सो एवरीबडी इज एजुकेटेड. यू नो एटलीस्ट यू मस्ट हैव हर्ड ऑफ दिस वर्ड कॉल्ड वात पित्त कफ. मोस्ट ऑफ द पीपल डू नॉट नो व्हाट इट इज. दे ट्राई टू मेक एन आइडिया. बट मटीरियल, एनर्जी एंड डायनामिज्म, कफ, पित्त, वात. Most of the problem is attributed to dynamism. Vata dosh zyadatar problem ke saath mein juda hua hai. So what is your joint problem? What is it called as? Vata dosh. Right? Movement ko aap control kaise karte hain? What is vata? Movement. Vata also creates pain. So movement, how do you control movement? If you want to move your hand, how do you control the movement? अगर आप ऐसे ऐसे तेजी से हाथ हिलाए, देखिए पीछे, अपने पीछे देखिए, how do you control this movement? By holding your breath in a particular manner. अपनी सांसों को एक तरीके से चलाते हैं इसके लिए. Yes or no? You control your movement by holding your breath. Without holding your breath, you cannot control your movement. So वात दोष से बाहर आना है तो क्या करना पड़ेगा? If you want to come out of vata dosh, what you need to do is control your movement. Kumbhak karna padega ki nahi karna padega? There is no other way. If you apply joint pain relief sprays or some gel, usse kya hoga? Temporary, you will get a joint pain relief. Temporary, it's really temporary. Kya aapka ghutna theek ho jayega? No, it will not happen. So if you want to really have a control over the movement of your body, over your life, then you must practice kumbhak. Koi aur chara hai nahi. So dosha sharir ko, if you want to correct the dosha imbalances in your body, the most potent way is kumbhak. Other ways are also available, but they are less potent. There are medicines, all the herbs, Ayurvedic herbs, they do vata pitta kaph balance, but to a certain extent. Keval ek extent sa hi kar sakte hain. They can be a little help, but they cannot be cure. Rejuvenation. If you do kumbhak for 3 years, you will become 10 years younger. This is called as rejuvenation. So neuro problem, usually kehte hain neuro problem. Somebody was talking about So, what people were talking about? Spondylitis and what else? Neuro problem. Now, something called as drop foot, neuropathy. है ना? ये चीज आपने सुना होगा. You must have heard of these things. So, neuropathy happens, you don't have a control. Parkinson, again a neuro problem.
हाँ, देर इज न्यूरो डीजेनरेशन, डीजेनरेटिव डिजीज विच द डॉक्टर विल से इट डजेंट बिकम फाइन, इट डजेंट, नो, देर इज नो सोल्यूशन फॉर दैट. देर आर समटाइम्स ऑटो इम्यून डिजॉर्डर ऑफ नर्वस ओरिजिन विच फॉर विच देर इज नो सोल्यूशन, कोई सोल्यूशन है ही नहीं. सो आई टेल यू सम एग्जाम्पल्स, मैं आपको कुछ एग्जाम्पल बताता हूँ. सो देर वॉज अ पर्सन हु वॉज सफरिंग फ्रॉम पैरालिसिस, एक 64 ईयर ओल्ड, 64, 65 ईयर ओल्ड प्रोफेसर ऑफ दिल्ली यूनिवर्सिटी और सम एसोसिएट, दिल्ली यूनिवर्सिटी का कोई कॉलेज है उसमें. सो ही सफर्ड पैरालिटिक स्ट्रोक एंड लॉस्ट सेंसेशन इन वन पार्ट ऑफ द बॉडी. ही स्टार्टेड डूइंग कुंभक. इन 3 मंथ्स टाइम ही रीगेन्ड द सेंसेशन बाय ऑलमोस्ट 95% ऑन दैट पार्ट. नाउ अनदर एग्जाम्पल, देर वॉज अ मैराथन, देर इज अ मैराथन रनर, शी इज अ लेडी, एक लेडी मैराथन रनर. शी स्टार्टेड डेवलपिंग ड्रॉप फुट, अनकंट्रोल्ड लेग्स, शी कुंट कंट्रोल हर लेग्स. सडनली उसका मैराथन वैराथन सब बंद हो गया. शी वॉज ऑलमोस्ट लाइक स्टक एट वन प्लेस. शी स्टार्टेड डूइंग कुंभक एंड आफ्टर 4 to 5 months शी रिपोर्टेड, आई एम प्रिपेयरिंग फॉर नेक्स्ट मैराथन. So there was a person who was suffering from myasthenia gravis, where the muscles are not in control. आंखें पड़कती रहती हैं, muscles हिलते रहते हैं, they are in always fluctuating mode. He started Kumbhak and in 3 months time, he reported that it's gone maximum, like it's gone about 80 to 85% is gone. Another person who was not able to speak for more than 2-3 words. He was not able to speak. उसका वॉइस बॉक्स रिलेटेड इशू था. इट इज ऑल्सो अ न्यूरो ओरिजिन. सो ही स्टार्टेड कुंभक इन 4 to 5 months टाइम. ही सेड आई कैन टॉक फॉर लॉन्ग नाउ, मैं काफी समय तक अब बोल सकता हूँ जो पहले नहीं बोल सकता था. सो दीज आर एग्जाम्पल्स ऑफ पीपल हु हैव डन कुंभक एंड दे हैव कम आउट ऑफ द प्रॉब्लम ऑफ न्यूरो ओरिजिन. आई एम टॉकिंग अबाउट प्रॉब्लम्स यू आर टॉकिंग लाइक पार्किंसन, पैरालिसिस एंड न्यूरोपैथी. यू कैन एक्चुअली रिवाइव, योर होल नर्वस सिस्टम कैन रिवाइव. लेट्स गेट टू द सेकेंड लास्ट पार्ट ऑफ द सेवेंथ शरीर. इट इज कॉल्ड एज गर्भ शरीर. गर्भ मीन्स अ क्वालिटी. द संस्कृत वर्ड गर्भ मीन्स अ क्वालिटी ऑफ एनवायरमेंट, एनवायरमेंटल क्वालिटी. So garbha fundamentally is called as quality, and the quality can be created by something called as samskara. Samskara is a way of creating quality. So garbha means quality. Garbha quality or genetics are correlated. Now I'm talking genetics. When you say garbha sharira, it is your genetics. Your genetics is responsible for your personality, for the quality of your body, how much your body has potential, in what direction, in what vertical. It is your genetics, isn't it? This is called as garbha sharira. The garbha sharira gives you the genetics. Can you correct your genetics? It has also some relation with what you call as karma. When we say samskara, it is called as related to what you have done. So your genetics is also what you have done. Your genetics is also what you have done. So can you correct your genetics? Yes, 99% of your genetics can be changed. Now the modern research says 99% of the total genetical quality is epigenetics, changeable genetics, variable genetics. You can actually change your genetics. So earlier theory of genetics cannot be changed is now burst, is now being bursted. So now you can change your genetics also. If the doctor says, oh, you have a problem because of your genetics, then tell the doctor, please change my genetics, because modern research says genetics can be changed. But they are thinking of stem cells, which is not the right way to approach genetics. I am telling you, Kumbhak is a way to change genetics. When you do Kumbhak, you are actually applying epigenetic triggers inside the body,
which will change your genetics. And that's why people into diabetes, they drop their medicine. People of who have blood pressure issues, they don't need a medicine to control their blood pressure. Whatever genetics you say or what is being said in the world today can be changed. But you have to do certain things in a certain way. Only then it will happen. The last part is Srishti Sharira. Eighth Sharira is Srishti Sharira. Srishti means what? In which you are sunk. Like Srishti for a fish is the sea. Ek machli ke liye samudra Srishti hai. So the water around her is Srishti for her. So for our, for human being, the cosmos, ye Brahmand is Srishti. So it applies a lot of forces. Na? What is environment? What is universe? Lot of forces acting. Na? You walk on earth in the force which is called as gravity. Gravity pulls you down constantly. Within this gravity, you walk. So you make an effort against gravity and then you walk. There is a very high environment or the pressure of this atmosphere. Atmosphere ka pressure hai na aapke upar. Uske bawajood bhi aap move karte hain, chalte hain, sab kuch karte hain. You do everything. So this is Srishti. The forces of environment is Srishti. Now I am bringing up something very, very unique and important. Now suppose gravity pulls you down. You know this, gravity pulls you down. Why do you grow tall? Gravity to aapko niche khichta hai na, gurutvakarshan aapko niche khichta hai. Aap lambe kyon ho jate hai? Ek ped upar kyon ug jata hai? Why a tree grows up? Why a bird flies? Because you must be applying a force opposite to gravity. Yes or no? Aap zor laga rahe honge gravity ke viruddh. Aap jante bhi nahi hai. You don't even know, notice. But you are applying a force opposite to gravity. Suppose kijiye, aapke andar, this force becomes weak inside you. Gravity ke opposite force lagana kamzor ho gaya. Aapko kaisa feel hoga? How will you feel in your body and mind? You'll feel heavy, pulled by gravity. Aap utha nahi payenge na, halka mehsoos nahi kar payenge. You'll not feel light. How will you feel? Heavy. Upar nahi utha payenge to niche heavy feel karenge. Where will the heaviness impact? Ye heaviness kahan asar karega aapke? Joint pe? It will impact the joint? Yes or no? This heaviness is called as stress. S-T-R-E-S-S. You talk about stress. But aapko malum nahi hai stress kya hai? You think situation creates stress? No! Put 10 people in the same situation. 5 will get stressed, 5 will not. It is not the situation. It is your inability to handle a situation creates stress. Aapki kshamta nahi hai agar kisi situation ko handle karne ki, tab aapko usme stress hoga. So are you doing anything to increase your capability and the capacity to handle situation? No, you are not doing it. So I talked about one force. Ek force ke baare mein baat kiya. The upward force is called Udana. In Kumbhak Kalachar, in Kumbhak Vigyana, we call it Udana. Isko hum Udana kehte hain. Have you heard of this word Udan? Udan suna hai naam aapne? Udna, Udan. This has come from the root Udana. That means opposite to gravity force. There are 84 forces which you are struggling every moment from through. 84 alag alag forces mein aap kaam karte hain. Your organ function according to these forces. So which force has gone weak in you because of which you have got into one problem? Aapke andar kaun sa force weak ho gaya jiski wajah se aap problem mein aa gaye? That is what we diagnose in prana shakti diagnosis. Yahi prana shakti diagnosis hai. We find out the force which has become weak in you, and because of that you have got into one problem and then another and then another and then another. This is the root cause. The diagnosis, and in the 9 weeks you learn the basic module and you get an extra class where the whole module get customized according to your system. 9 hafte tak aap ek module seekhte hain. There are 3 things in that module which actually takes care of all these 8 aspects. Ye 8 cheezon ka wo dhyan rakhta hai. 3 cheeze hain. The first one is called as Anganyasa. The second one is called as Hatha Vinyasa. The third one is called as Kumbhak Therapy. So in 9 weeks, you learn this module of 3 steps. And then
You get an extra class of customization where we diagnose you and customize the whole module according to your system and problem. This is Ashtanga Chikitsa. So it takes care of all the Sharira. Sharira means body and mind complex, Prakriti, Vikriti, Sankhya, Pramana, Marma, Dosha, Garbha, Srishti. And it's a cycle. It's a cycle. So if you work upon the body, see, you will never get a magic pill. If you wait for eternity, you'll not get a magic pill. Koi magic dawai nahi ban sakti sharir ke liye. Why? Because this body is, first of all, not. Is your body designed for chemical medicine? No, your body is not designed for chemical medicine. Jab aap ek petrol ki gaadi lete hain, to diesel dalte hain usme. Would you put diesel into a petrol vehicle? No, not never. Common sense, it is designed for petrol. So when your body is not designed for chemical medicine, where does this common sense go? Ye common sense kahan chala jata hai is samay jab apne sharir ko istemal karte hain. That is why more medicine, more disease in the last 50 years. Enough example, isn't it? So you must work upon this body is magical. Let me give you this guarantee. Ye sharir bahut magical hai. Ye theek karta apne aapko. This is the only gadget which is self-corrective or it corrects itself. Ye khud ko theek karta. Aap mauka de isko. You empower your system and you'll see magic happening in your life. So it is important, wherever you invest your time, money, focus, that thing grows. Aapne dawaiyon pe invest kiya pichle 50 saalon mein, kitni badh gayi, wo aapko rule karne lag gayi. Aap health pe invest kijiye, just invest in health and you'll see your health will improve. Not only your health, the health of next generation will improve. So it is our responsibility that we focus on this beautiful system that we have been given or gifted with and transform our lives, make our lives better. So I'll stop here. Yahan pe main rukunga. So the team will take you forward. Team aapko aage batayenge. Thank you so much for listening to Swamiji patiently. I would like to now invite Indira ma'am to share her journey of Ashtanga Chikitsa. Indira ma'am, am I audible to you? Yes, ma'am. Thank you so much for joining us in the webinar. Thank you for giving me a chance to talk here. It's a very good experience. I am Indira Hariharan from Chandigarh. मुझे लंग्स का प्रॉब्लम है. 3 सालों से मैं स्टेरॉइड्स पे हूँ. जब मैंने ये सुना था कि जैसे अभी मैं बहुत योगा और एक्सरसाइज करती रही हूँ सारी लाइफ, लेकिन अभी जैसे स्वामी जी ने बताया, कल भी हमारी क्लास में उन्होंने बताया था कि जब तक आप अंदर से ठीक नहीं होगे, बाहर से कुछ भी करिए कुछ फर्क नहीं पड़ेगा. तो ये दिस गिव मी अ मोटिवेशन कि जब तक हम अपने को अंदर से ठीक नहीं करेंगे कुछ नहीं हो सकता. और कुंभक इज द ओनली सॉल्यूशन आई फाइंड इट. अगर आप कुंभक ऑनेस्टली और अच्छे से प्रैक्टिस करते हैं तो इससे बढ़िया ट्रीटमेंट और हीलिंग है ही नहीं. मुझे लंग्स का है प्रॉब्लम और 3 साल से मैं स्टेरॉइड्स पे हूँ. अब मैं होप करती हूँ कि ये प्रैक्टिस करके मुझे स्टेरॉइड से बाहर आने का बहुत अच्छा चांस मिला है. मुझे पहले कभी नहीं पता था. मैंने प्राणायाम्स भी किए हैं, ऐसे होल्डिंग का कभी नहीं किया, लेकिन इट्स अ वेरी गुड थेरेपी. इसके साथ मेरे को आर्थराइटिस था, पैर में बहुत स्टिफनेस थी, वो ठीक हुआ है. मेरा फ्रोजन शोल्डर था, वो भी ठीक हुआ है. और बहुत छोटे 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 एलिमेंट्स जो बॉडी में थे वो काफी फर्क पड़े हैं. और मैं होप करती हूँ कि मैं स्टेरॉइड से भी बाहर आऊँ. थैंक यू सो मच. बहुत डेडिकेटेड स्टाफ है, पेशेंसली हमको कोर्स सिखाते हैं और उसके बाद पेशेंसली हमारे सिली सिली क्वेश्चंस का आंसर भी देते हैं. सो आई एम रियली ग्रेटफुल टू दिस अविशा हीलिंग सेंटर का जो भी है. तो आई एम थैंक यू सो मच मैम. Thank you so much, Indira ma'am, for sharing your journey of Ashtanga Chikitsa. Now I would like to invite Dr. Keshari Kumar Shahi.
Dr. Keshari, are you able to hear me? Dr. Keshari, have you joined in? I think she has not joined in probably. No, she had joined, but I don't know. Left by mistake. Okay, no worries. So we can share the program details as and when she joins. Okay, so give me a few seconds. I'll just share my screen. Rachna ji, are you able to see the screen? Yeah. Okay. Okay, so let's get to know the details because a lot of people are waiting for this only. Kya dates hongi, kya timings honge, and kya fees hongi. That's the most interesting part. So let's get to it. First of all, this is a guided program conducted online by trained Kumbhak mentors. Swamiji Dwara trained Kumbhak mentors hain jo ye classes conduct karenge online Zoom app ke upar. That is the first thing. Jaisa ki Swamiji bata chuke hain apne video mein, there are three modules in the complete program. Module 1, Module 2 and Module 3, or you can call them Vat, Pit and Kaf. Vat is balanced in module 1, then Pith is balanced in module 2, and Kaf is balanced in module 3. Duration of each module is 21 days or 3 weeks. So total duration of the program is 9 weeks. Now you see 9 plus 1. Why 1 week extra? We'll get to know, understand in a short while. There'll be 2 live classes every week, out of which 1 will be the learning class or the main class. And 1 will be the mentoring class. 2 live classes hongi har hafte, jinme se ek main class hogi ya learning class aur dusri hogi mentoring ya practice class. Next steps kya hai, aage kya karna hai aapne? You pay the program fee and we have a special webinar pricing for people who are attending this webinar live. After that you fill the participant onboarding form so that we can create login credential for course access. What is this course access? You'll get to know in a short way. Then you start attending your classes, starting with module 1, then module 2 and module 3. And don't worry, we'll share all these details in the WhatsApp group as well as in Zoom chat here in a short way. Module 1, again, 6 classes, 3 learning, 3 mentoring, same for module 2, module 3. So total 6 into 3, 18 classes. Now, there's one extra class which is called the customization class. What is customization? You'll get to know in a few moments from now. So total engagement is for 10 weeks. 10 hafte ka pura aapke saath engagement rahega hamara. Class start date for batch 102. Ye 102 batch number start hoga. 17th October से, 17 October से, Monday 7 p.m. batch start होगा, जिसमें module 1 17th October को है, module 2 8th and module 3. I get a lot of questions that हमें इसमें से कौन सा choose करना है, how do I choose which module to go? These modules are not to be joined separately. The whole program includes all these three modules, so all three modules have to be done. There's no choice of selecting anyone because it's a combination lock. You'll get to understand in a short while. Mentor classes. For module 1, mentor classes will be on Thursdays. Module 2, mentor classes on Fridays. And module 3, mentor classes on Saturday. We'll share each date of all the classes. So need not worry about it. What is the class experience like? Class ka pura experience kaisa rehta hai, ye live sessions hai. As you must have known by now that these are live sessions conducted on Zoom app.
मेंटर्स वॉच ऑल द पार्टिसिपेंट्स. हमारे जो मेंटर्स हैं वो ग्रुप के अंदर क्लासेस में ऐड होते हैं जो आपको ऑब्जर्व करते हैं. तो आप जब प्रैक्टिस क्लास में आते हैं आपको कंपल्सरी होता है कैमरा ऑन करना. इट्स कंपल्सरी टू स्विच ऑन योर कैमरा इन द प्रैक्टिस क्लास सो दैट आवर मेंटर्स कैन वॉच यू एंड गिव यू द फीडबैक इफ यू डूइंग द क्रियाज करेक्टली और नॉट. देन रिटन इंस्ट्रक्शंस होंगी. देयर विल बी रिटन इंस्ट्रक्शन इन इंग्लिश एंड हिंदी बोथ. And then session recordings are also provided. So there's no worry if you miss any class, as you'll get the recording. There'll be a lot of extra things. काफी extra चीजें होंगी. Mental practices होंगी. Unique diet perspective होगा. Mind you, this is not a diet plan. There's no diet plan in this therapy. Like a lot, many people ask us that do we have to follow a particular kind of diet? और आर देर एनी डाइट रिस्ट्रिक्शन. कोई डाइट के ऊपर आपको परहेज तो नहीं है? ऐसा कुछ नहीं है. ओके, तो एक स्वामी जी का वीडियो मिलेगा जिसमें बताया जाएगा कि आपको कौन से सीजन में क्या खाना है और किस तरीके से खाने को पकाना है सो दैट ये आपके बॉडी को सपोर्ट करे. इट विल बी अ पर्सपेक्टिव अबाउट फूड वेर इन स्वामी जी विल बी टेलिंग वॉट काइंड ऑफ फूड टू ईट and how to cook your food so that it supports your body and not harm your body. फिर इसके अलावा simple detox processes रहेंगे. knowledge होगी काफी जो स्वामी जी share करेंगे आपके साथ. Now I've written yearly expenses. Let's look at how much you may be spending to just manage your disease. इससे पहले कि मैं आपको program का fees का बारे में बताऊं, it's important to know how much we could be already spending on the disease that we are into and just to manage that disease. Why this is important? So that we understand that because we are human beings and we compare things, right? We compare the therapy with this, we compare the investment in a therapy. So that's why just to make you a comparison so that when I announce the fee, it would look like that this is just, you could be spending about 6,000 to 12,000 every year. These are yearly figures. This can be lower or higher. Depending on the city you live in or the kind of doctor you consult. Then if you're into physiotherapy, another 12,000 to 30,000 you could already be spending. And then medicines may cost another 15,000 to 30,000. If you total all of these, 33,000 to 72,000 you could be spending per year. And the side effects of allopathic medicine, we all know about it. So we won't talk about that so much here. And it's also important to know who this program is not for. ये जानना भी जरूरी है ये किन लोगों के लिए प्रोग्राम नहीं है. क्योंकि हर एक ट्रीटमेंट, हर एक थेरेपी हर सभी के लिए नहीं होता है. सो इससे क्लियर हो जाएगा कि किसके लिए है. राइट, विल गेट टू नो जस्ट नाउ. दिस इज नॉट फॉर पीपल हु आर लुकिंग फॉर अ मैजिक पिल एंड वॉन्ट रिजल्ट टुमारो ऑन. राइट, ये क्यों लिखा गया है? बिकॉज since childhood, since the time we've taken birth, we've been popping pills, chahe wo vaccine ho, chahe pills ho, aur uska hamara ek psychologically dimag mein wo cheez ghus chuki hai. It's entered into our mind that whenever there's something, cough, cold, even smallest of problems, we just go to a doctor or a chemist and we just pop a pill. Aadat ban chuki hai, to ye waisa kuch nahi. Yahan pe koi magic pill nahi hai. और ये इतनी जरूरी नहीं है कि आपको कल ही इसमें आराम मिलना शुरू हो जाए, क्योंकि ये अलग तरीके से थेरेपी काम करती है आपकी रूट प्रॉब्लम के ऊपर. एंड दिस इज नॉट फॉर दोज हु आर नॉट रेडी टू वर्क ऑन देयर बॉडी. स्वर्चा जी ने स्टार्टिंग में ही बताया था कि पीपल हु आर रेडी टू वर्क ऑन देयर बॉडी. सी लॉट ऑफ पीपल हु आर टॉक टू यू हु आर इंटरेस्टेड इन जॉइनिंग द प्रोग्राम, व्हेन दे कम टू नो दैट दे नीड टू इन्वेस्ट सम टाइम इनटू इट. Many people say that give me something which I can get quick results with. जल्दी से मुझे ऐसी चीज बता दीजिए जिससे मुझे आसानी से जल्दी से रिजल्ट मिल जाए. तो अगर ऐसा आपका सोचना है तो ये थेरेपी आपके लिए नहीं है. एंड दिस इज नॉट फॉर दोज हु कैन नॉट इन्वेस्ट 60 to 70 minutes, मे बी 90 minutes एवरी डे ऑन themselves. अगर आप 60 minutes से लेकर 90 मिनट तक अपने ऊपर नहीं स्पेंड कर सकते हैं, इन्वेस्ट कर सकते हैं, तो ये प्रोग्राम आपके लिए नहीं है. एंड दिस इज नॉट फॉर दोज हु आर इम्पेशेंट. वी नो दैट व्हेन यू आर इनटू पेन, यू आर इनटू डिजीज, इम्पेशेंस
बढ़ जाता है, पेशेंस कम हो जाता है, वी अंडरस्टैंड दैट, बट डिस्पाइट दैट एक पेशेंस की जरूरत पड़ेगी, फिर भी आपको एक पेशेंस रखना होगा, अदरवाइज बिकॉज सी द प्रॉब्लम दैट यू आर इनटू डिड नॉट कम ओवरनाइट, सो इट वोंट गो ओवरनाइट ऑल्सो, दैट हैज टू बी यू नो अंडरस्टूड वेरी प्रॉपरली क्लियरली, राइट? सो इट्स नॉट फॉर दोज हु आर लुकिंग फॉर अ फ्री ट्रीटमेंट और जस्ट सम टिप्स. Most of the people in the webinar, they join the webinar to pick up some tips that, okay, kuch tips mil jayengi, kuch shayad free ka kuch hoga. The webinar is free because it's an introduction to Kumbhak therapy or Ashtang Chikitsa. Since Ashtang Chikitsa is something new to the world, so it needs an explanation. जो स्वामी जी ने आपको explanation दिया, जो बताया किस तरीके से काम करती है, शरीर कैसे काम करता है, कैसे हमारी जो कुछ गलत धारणाएं हैं जिसके बेसिस पर हम कुछ ट्रीटमेंट लेते हैं, तो शरीर बिल्कुल अलग तरीके से काम करता है और स्वामी जी का एक अथॉरिटी, स्वामी जी इज एन अथॉरिटी ऑन दिस. सो फ्री ट्रीटमेंट अगर आप देख रहे हैं तो ये फ्री नहीं होगा. और दूसरी चीज, अगर आप टिप्स के लिए ज्वाइन कर रहे हैं तो ये आप समझ लेना जरूरी है कि टिप्स के ऊपर कोई परमानेंट सोल्यूशन नहीं मिलता है. अगर टिप्स या फ्री ट्रीटमेंट है तो यूट्यूब में आप देखिए सैकड़ों सैकड़ों हजारों हजारों वीडियोज होंगे, राइट? इट्स अ गाइडेड प्रोग्राम, ये अंडर गाइडेंस किया जाता है, हमारे मेंटर्स होते हैं, प्रॉपर टीम होती है जिसकी मैं अभी बात करने वाला हूं. सो इसके बाद आप मुझसे मत पूछिएगा कि ये फ्री क्यों नहीं है, राइट? तो आगे चलते हैं. व्हाट ऑल यू गेट, क्या मिलता है इसमें, इस पर जरा ध्यान करेंगे. प्राण शक्ति डायग्नोसिस फॉर रूट कॉज डिटर्मिनेशन, सिर्फ प्राण शक्ति डायग्नोसिस ही अगर आप इसकी प्राइसिस के ऊपर लगा पाए, दिस इन इटसेल्फ कुड बी दर्थ worth the total cost of this program. क्यों? क्योंकि जड़ पता करता है प्राण शक्ति डायग्नोसिस ये होता क्या है. इट्स अ नॉन मेडिकल डायग्नोसिस विच इज कंडक्टेड ऑनलाइन. अब आप सोच रहे होंगे ऑनलाइन कैसे कंडक्ट किया जाता है, मैं बताता हूं आपको. आपको एक फॉर्म का लिंक मिलता है और आपको कुछ एक्सपेरिमेंट्स करने को बोला जाएगा अपनी सांस के ऊपर, ब्रेथ और इमोशंस के ऊपर, और वो नोट डाउन करना होगा. उसके दो सेकेंड चीज आपने करनी होगी, आपको अपने प्रॉब्लम के बारे में कंप्लीट लिखना होगा. तीसरी जो मेन चीज आपको करनी होगी, अपनी सेल्फी फोटोग्राफ शोल्डर एंड अबव, जिसमें फेस क्लियरली विजिबल हो और स्पेक्स ना पहने, चश्मे ना लगाए हो आपने, और लेडीज के केस में मेकअप ना हो. जब ये तीनों चीजें स्वामी जी के पास जाती हैं तो वो पता कर पाते हैं कि आपकी जो प्रॉब्लम है, जो हेल्थ इश्यूज है, उसकी जड़ क्या है. और अगर जड़ पता लगा सकते हैं तो ही एक परमानेंट सॉल्यूशन हो सकता है, वरना एक्सपेरिमेंट्स ही करते रह जाएंगे आपके शरीर के ऊपर, जो कि आम देखने को मिलता है. वीकली वन मेन क्लास ऑफ 60 to 90 minutes, हर एक, जैसे मैं ऑलरेडी बता चुका हूं, वीकली एक मेन क्लास होगी 60 to 90 minutes. अब 60 to 90 क्यों है, 60 एक्चुअल क्लास है एंड देन क्वेश्चन आंसर सेशन होता है, डाउट क्लियरिंग सेशन होता है, तो अबाउट 30 minutes उसमें लग जाते हैं, इसलिए बोलते हैं 60 to 90 minutes. कई बार क्वेश्चन कम होते हैं तो जल्दी हो जाती है क्लास, बट आप ये मान के चलिए कि 1.5 hours और 90 minutes विल बी द ड्यूरेशन ऑफ द क्लास. वीकली वन प्रैक्टिस क्लास ऑफ 60 to 90 minutes, सेम. ऑनलाइन कोर्स एक्सेस फॉर 6 months, ये बहुत जरूरी है. जो भी आपकी क्लासेस हैं उसकी रिकॉर्डिंग आपको अवेलेबल कराई जाती है एक कोर्स डैशबोर्ड के थ्रू, जिसमें लॉगिन आईडी और पासवर्ड आपको मिलेगा, उसके थ्रू आप एक्सेस कर पाएंगे. और प्रोग्राम जैसे 10 हफ्ते के बाद खत्म हो जाएगा, ये रिकॉर्डिंग्स आपके पास 6 महीने तक रहेगी. 6 months इज अ गुड इनफ टाइम टू लर्न ऑल द क्रियाज बाय हार्ट, सो दैट्स व्हाई वी कैप्ट इट 6 months. अगर आप रेगुलरली क्रिया कर रहे होंगे तो 1-2 महीने में ही आप कंप्लीटली इसको बाय हार्ट याद कर लेते हैं. वीडियोज ऑफ ऑल क्रियाज डन इन द क्लास. अब ये क्लास रिकॉर्डिंग से अलग कैसे है, हाउ दिस इज डिफरेंट फ्रॉम द क्लास रिकॉर्डिंग. क्लास रिकॉर्डिंग इज ऑफ द होल ड्यूरेशन ऑफ द क्लास ऑफ 60 to 90 minutes, बट दिस वीडियोज ऑफ ऑल क्रियाज आर सेपरेट वीडियोज ऑफ ईच क्रिया. फॉर एग्जाम्पल, सम क्रिया में टेक 2 minutes, सम 5-10. सो जस्ट इफ यू वॉन्ट टू नो हाउ दिस पर्टिकुलर क्रिया इज डन, you need to watch that particular video only, because if you just want to know about the kriya, so why watch the full recording, why waste 90 minutes? Yes, but if you want to know what questions people asked in the class, then you can watch that, right?
The written instructions in English and Hindi already told you. So you can download these instructions, take a printout, and follow these instructions when you are doing your daily kriyas. आप इन रिटन इंस्ट्रक्शंस को जो लिखित इंस्ट्रक्शंस होंगे निर्देश होंगे उनको आप डाउनलोड करके प्रिंट आउट लेकर और उनसे भी फॉलो कर सकते हैं. तो या तो आप वीडियो से देखें या रिटन या लिखित निर्देश से आप कंसल्ट कर सकते हैं अपनी डेली क्रिया के लिए. कुछ लोगों को देखकर सीखना अच्छा लगता है, कुछ लोगों को पढ़कर सीखना अच्छा लगता है. तो जो भी आपका स्टाइल है लर्निंग सीखने का आपको कर सकते हैं. देन प्राइवेट व्हाट्सएप ग्रुप टू आस्क डाउट्स क्वेश्चंस. दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. जैसा कि बताया कि हफ्ते में 2 दिन लाइव रहेंगे आप हमारे साथ प्रैक्टिस और मेन क्लास में. जब आप 5 दिन जो बचते हैं तो उसमें अकेले आपको प्रैक्टिस करनी है. और अगर उस समय कोई आपको डाउट आता है, कोई सवाल आता है आपके दिमाग में, तो ये व्हाट्सएप ग्रुप जो है इसके अंदर आपने वो पूछना है. दिस व्हाट्सएप ग्रुप इज टू ऑफर सपोर्ट इन केस यू हैव एनी डाउट और क्वेश्चंस फ्रॉम 10 AM टिल 8 PM 6 days a week. Sundays our mentors are off, so our mentors will be answering all your questions inside this group and they'll be guiding you step by step. So you won't be remaining in, there won't be any suspense in that who to ask if I've got a doubt. You don't need not think like that, because that has been taken care of through this private WhatsApp or the class WhatsApp. Then individual participant progress tracking feedback. We track each participant's progress every day. So you'll get a form in which you'll be filling up what went well, what did not go well. If you're facing any problem, that you'll be mentioning in this form. It's a short 3 to 4 questions that you have to answer on a daily basis. So when we track this, you'll come to know and we'll come to know if you're making any progress or not, if you're facing any problem or not, right? Therapy customization for each participant in the 10th week. Ab maine bataya ki ab jaise abhi webinar mein बहुत सारे लोग हैं जिनकी अलग अलग प्रॉब्लम्स है. देयर आर लॉट ऑफ पीपल और ऑलमोस्ट ऑल द पीपल हु आर इन दिस वेबिनार विद डिफरेंट प्रॉब्लम. बट व्हेन वी से देयर विल बी क्लासेस फॉर ऑल द पार्टिसिपेंट इन द 9-week प्रोग्राम, दोस क्रियाज विल बी कॉमन. बट देन वन क्वेश्चन अराइजेस, इफ सेम क्रियाज आर कॉमन बट पीपल आर हैविंग डिफरेंट प्रॉब्लम्स, हाउ डू यू एक्सप्लेन दैट? ओके, सो this therapy customization happens in the 10th week. The diagnosis which I talked about in the first point, it happens in the first week. So iska jo diagnosis hota hai uska use hota hai 10th week mein. To customize as per the diagnosis, your therapy, your kriyas will be fine tuned and customized in the 10th week. So depending on which problem you have, that will be taken care of through the customization. And 10th and the last point is extended support for 30 days after the program is over. We understand that this is an online program, and compared to a face-to-face interaction, things are a bit different here. Many people are not good with technology, so we understand. So they may take some time to understand things. So that's why we offer a 30-day extra support after the 10 weeks is over, after the program is over. 30 डेज का एक्स्ट्रा सपोर्ट होता है ताकि कोई भी ऐसी चीज है, कई बार कुछ पार्टिसिपेंट्स हैं जो बीमार हो जाते हैं ज्यादा और वो नहीं अटेंड कर पाते, क्लासेस मिस हो जाती हैं, तो ये 30 डेज का जो एक्स्ट्रा सपोर्ट है उसके थ्रू हम वो उनको जो क्रियाएं हैं, जो उनकी क्लासेस है वो अवेलेबल करा पाते हैं या उनके डाउट्स क्लियर कर पाते हैं. ओके, नाउ प्रोग्राम फी फॉर अष्टांग चिकित्सा इंडियन रुपीज 14,500 फॉर द कंप्लीट प्रोग्राम. इसमें क्लासेस भी आ जाती हैं, प्रारंभिक डायग्नोसिस भी है, थेरेपी कस्टमाइजेशन भी है, थेरेपी जो पार्टिसिपेंट्स के सपोर्ट है व्हाट्सएप ग्रुप में सपोर्ट है, एंड देन जो 30 डेज का एक्सटेंडेड सपोर्ट है वो भी आ जाता है. बट लाइक आई प्रॉमिस्ड यू दैट देयर विल बी अ स्पेशल वेबिनार प्राइसिंग फॉर पीपल हु आर हियर स्टिल हियर एंड अटेंडिंग द लाइव वेबिनार. वो क्या है? जस्ट 6,500 ओनली, एंड दिस इज वैलिड टिल 15th October Saturday, 12:30 PM. This has been made so affordable that almost anyone can, you know, enroll and get benefit through this program, through Ashtang Chikitsa. Okay, so don't have to worry, you don't have to pay thousands and lakhs of rupees, just 6,500 for the complete program. Now, how to enroll? You pay the program fee, step one, then you post that payment received in the WhatsApp group.
And then Neha from our team, she'll be sending you the participant onboarding form on your personal chat. And then you'll be joining the class WhatsApp group, which I talked about, where you'll get support and you'll be able to ask questions and everything. And then you start attending classes to learn Ashtantik. It's a simple 5-step process. Payment method we'll share in the chat as well as in WhatsApp group. And I like to stop here for some time and talk about the super team, which will be at your service. ये एक सुपर टीम है हमारी. क्यों सुपर टीम है? जब आप प्रोग्राम ज्वाइन करेंगे, या जैसे अभी इंदिरा जी ने बताया कि बहुत पेशेंटली आंसर करते हैं, बिकॉज जब ग्रुप में होते हैं तो रिपीटेड क्वेश्चन पूछते हैं लोग बाग, और मेंटर और यू नो अल्ट्रा पेशेंट, पेशेंट बहुत है, वो पेशेंटली हैंडल करते हैं ईच एंड एवरी क्वेश्चन. That's why I call it a super team. And जब आप इसको experience करेंगे team की support को, then only you will realize that there's no program on this planet like this one. The sub in terms of support, program तो अलग अपने आप में है ही, but the sub kind of support that you'll be given. We have Rasna Shrimal Bothra, she's the program director and the host of this webinar. Shalini Bhagwat, she's the class manager in charge of all the classes. Sometimes you know some people go on a holiday or they fall ill, so we rearrange their classes. So Shalini ji takes care of. Pooja Chopra, she is the strong mentor. Ranjana, a strong mentor. Sukesh Raj, a strong mentor. R.D. Gupta, a strong mentor. Soni Chhabria, a strong mentor. We've enough mentors. Why we've got enough mentors? Because we need to support each and every participant. कोई भी participants को ये नहीं लगेगा कि उनकी query solve नहीं हो रही है, उनको support नहीं दिया जा रहा है. इसलिए we have more than enough. We have people, the mentors as backup also. We've got extra. And soon Aruna ji will be joining us from 15th. She is another mentor. So because this program in itself is unique, and the kind of support you'll be getting, because we know you're in pain, you're in problem, that's why we need to support each and every participant. That's my assurance to you, and that's our commitment to you, to all the participants. Then we have Neha Upadhyay. She's the enrollment in charge. She'll be the person who you'll be interacting before starting the classes. Okay, and then Anil Chan, that's me, I'm the admin and enrollment. I'll also handle some questions. And after this webinar, there'll be questions which you can be, you know, you can post in the WhatsApp group. Swamiji, abhi jaise live aayenge, wo ho sakta hai time ki kami se sabhi ke questions na le paaye, but aap chinta na kare. Apne jo questions, agar aapke answer nahi hote, aap WhatsApp group mein apne questions post kare, aur main sabhi ke answers aapko dene ki koshish karu. Right? Then Himanshu Reddy hai hamare team mein. He is the technical person who takes care of all the login IDs, passwords, video uploads, the written instructions upload, app installation, everything. So agar aapki app kaam kar nahi kar rahi hai, video play nahi ho raha hai, download nahi ho rahi hai written instructions, so Himanshu is the person who will be helping you out. And then we have Anita ji. She'll be calling each and every participant separately, individually. व्हाट्सएप ग्रुप में जो है वहां पर एक सबको सपोर्ट मिलेगा व्हेन यू पोस्ट योर क्वेश्चन. अनीता जी विल बी कॉलिंग, शी कॉल्स अबाउट 20-25 पीपल एवरी डे. सो आपका जब वो बात करेंगी तो समझेंगी कि आपको कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, ठीक से सब चल रहा है कि नहीं चल रहा है. सो इसलिए आप ये देख चुके होंगे कि एक प्रॉपर टीम है, 11 लोगों की एक प्रॉपर टीम है, सो दैट आपको बेस्ट सर्विस मिल पाए. And that's why I call it a super team. And with this, I come to the end of my presentation. The only thing I'd like to just talk about is that when we present this therapy, when we present Ashtang Chikitsa, or when you see something which looks so good, तो एक दिमाग क्या हमारा क्या काम करता है, प्लेस गेम्स विद अस. वो कहता है इतना अच्छी कोई चीज ऐसे कैसे हो सकती है, ये काफी लोग मुझे कैसे पता है, क्योंकि ये मैं काफी लोगों से बात करता हूँ एनरोलमेंट से पहले. तो जब कई बार जब कुछ बहुत अच्छी कोई चीज लगती है, हम उसको, हमारा दिमाग क्या कहता है कि ऐसा हो नहीं सकता, तो रिजेक्ट कर देते हैं उसको. तो आप जो एक काम कर सकते हैं अपनी तरफ से, सवाल पूछे ये और जानने की कोशिश करें. हर एक सवाल का हम आंसर करने की पूरी कोशिश करें, क्योंकि सिर्फ सवाल के द्वारा ही हम एक सॉल्यूशन लेने की उम्मीद कर सकते हैं, और अगर कोई पूछेंगे ही नहीं तो फिर तो कोई बात ही नहीं आगे बढ़ती है. राइट, सो विद दिस आई एंड माय पार्ट ऑफ द प्रेजेंटेशन. नमस्कार.
Thank you so much, Anandji, for sharing the program details. I will now be taking up the questions. Swamiji has just joined in. Namaste, Swamiji. Good evening. Question from Chandrika Vijayan, ma'am. She's suffering from rheumatoid arthritis. So, rheumatoid arthritis, what is the solution for rheumatoid arthritis? Is there a solution in terms of medicine? Kya aapke paas koi dawai hai jisse rheumatoid theek ho jayega? So, this comes in the category of autoimmune disorder. There is no medicine for autoimmune disorder. Uske liye koi dawai nahi hoti. जितनी दवाई खाएंगे उतना ज्यादा ये खराब हो जाएगा सिचुएशन. सो ऑटो इम्यून डिसऑर्डर व्हाई इट हैज हैपन व्हाई सो मेनी पीपल आर गेटिंग इनटू योर रूमेटाइड सिचुएशन. हाँ, इतने लोग रूमेटाइड सिचुएशन में क्यों? इज इट इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग? ये रूमेटाइड आर्थराइटिस और एनी अदर ऑस्टियो आर्थराइटिस ज्वाइंट पेन नी पेन ये बढ़ रहा है कम हो रहा है? ये तो आप जानते हैं ना, बढ़ रहा है कि कम हो रहा? बढ़ रहा है. एवरीबडी नोज दिस. सो 50 इयर्स बैक दीज कंडीशंस वर लेस, कम थे. 100 इयर्स बैक इट मे नॉट इवन बी देयर. अच्छा, ऑटो इम्यून डिसऑर्डर 25 इयर्स बैक हाउ मेनी ऑटो इम्यून डिसऑर्डर केसेस वर देयर? कितने थे ऑटो इम्यून डिसऑर्डर और आज कितने? So why you are creating these problems and how you are creating this problem? इनको कैसे आप बना रहे? तो इतनी problem तो human body में कभी था ही नहीं ना. For millions of years humans have existed, लाखों सालों से हैं. पिछले 50-100 साल में ये problem बढ़ रही है. Now why it is happening? ऐसा क्यों हो रहा है? आपको कुछ risk factor बताता हूँ और फिर कुछ इसका उपाय बताता हूँ, solution बता रहा हूँ. ठीक है, वेरी इन अ वेरी वेरी सिंपल मैनर. सो इफ यू कैन, अगर आप कर सकते हैं तो प्लीज कैमरा ऑन कर लीजिए. एक चेहरे के साथ बात करने में अच्छा लगता है ना. ब्लैक स्क्रीन में मुझे आपके भाव भी नहीं दिखते. तो कैसे होते हैं ऑटो इम्यून डिसऑर्डर? क्यों होता है? रिस्क फैक्टर क्यों हो रहा है? सबसे पहले इसको समझना जरूरी है कि इसका मतलब क्या है. ऑटो इम्यून डिसऑर्डर का मतलब क्या है? इम्यूनिटी तो सुना होगा आपने. इम्यूनिटी आपको बचाती है या मारती है? इम्यूनिटी आपको बचाती है कि नहीं? इम्यूनिटी आपको बचाती है. तो ये आपके लिए खतरा क्यों बन गई? इम्यूनिटी आपके लिए खतरा क्यों बन गई? आपने वो कहानी सुनी है कि एक लड़का था, वो हर रात को जाता था और शेर शेर चिल्लाता था, गांव वाले उठ जाते थे. झूठ मूठ का चिल्लाता था. तो ऐसे वो कई महीने तक करता गया. उसके बाद लोग थक गए तो उन्होंने कहा कि अब चिल्लाएगा तो कोई भी रिस्पॉन्ड नहीं करेगा. एक दिन एक्चुअली में शेर आ गया और उसने शेर शेर चिल्लाया, मगर अब कोई गांव वाला उठाई नहीं. तो यही हमारे शरीर की हालत है. हम शेर शेर चिल्ला रहे हैं क्योंकि रिस्क बहुत ज्यादा है. जैसे एनवायरमेंट एक रिस्क है. अगर वातावरण खराब हो तो आपका शरीर अच्छा फील नहीं कर सकता या उसमें प्रॉब्लम आएगी ही आएगी. तो एनवायरमेंट हमने खराब कर दिया पिछले 50 सालों में, आपके शरीर को तकलीफ हो ही रही है. लेकिन क्या कर रहे हैं कि आपका एक इमरजेंसी सिस्टम बना हुआ है. वो शेर आने वाला, शेर आए तो क्या करना? लड़ना या भागना? तो फाइट और फ्लाइट मैकेनिज्म के लिए तैयार किया गया आपकी इम्यूनिटी. लेकिन ये तो एनवायरमेंट लगातार खराब है. ऐसा नहीं कि सुबह खराब है और शाम को ठीक है. आपने एनवायरनमेंट के, वातावरण के जो तत्व हैं उन्हीं को ही बदल दिया. 24 आवर रिस्क हो गया ये आपके ऊपर. अब इस मैकेनिज्म को समझ नहीं आ रहा कि भाई थोड़ी देर का रिस्क तो समझ में आता है, ये तो लगातार 24 घंटे का रिस्क है. तो ये कभी उठता है कभी गिरता है, कभी उठता है कभी गिरता है. क्योंकि ये उठे भी तो क्या करे, आपके अंदर ब्लड प्रेशर और शुगर बढ़ा देगा, मगर आप इसका यूटिलाइज करोगे नहीं, इस्तेमाल करोगे नहीं, तो कंफ्यूज हो जाएगा. ये शेर शेर आ गया वाला हिसाब नहीं, ये एक्चुअली शेर 24 घंटे बैठा हुआ है. आप जो फूड खाते हैं, जो भोजन करते हैं, वो जेनेटिकली मॉडिफाइड है. जब भी भोजन करते हैं आपका रिस्क बढ़ जाता है आपके बॉडी का, क्योंकि आपका शरीर उस भोजन को पहचानता नहीं है. क्यों नहीं पहचानता? क्योंकि लिवर जो है ना आपका दूसरा ब्रेन है.
हजार साल पहले आपके पूर्वज क्या खाते थे वो लिवर को याद है, और सडनली आपने अपना भोजन का पूरा सिस्टम बदल दिया, तो लिवर तो समझ में नहीं आता कि ये क्या खा रहा है बंदा, ये क्या चीज है जेनेटिकली मॉडिफाइड, क्योंकि इसमें ना तो स्मेल है उस तरीके की, आप उसे मसाले खूब डाल के टेस्टी बनाने की कोशिश करते हैं वो भी सही तरीका नहीं, उससे भी आपके शरीर को नुकसान हो। 24 घंटे का रिस्क, जब भी भोजन कर रहे हैं रिस्क बढ़ गया, मेडिसिन डाल रहे हैं, आपका शरीर मेडिसिन के लिए डिजाइन हुआ है, अगर डिजाइन होता तो पेड़ों पे दवाइयां लगी होती ना आपकी, पैरासिटामोल की गोलियां और स्टेरॉइड की गोलियां और इंजेक्शन लगे होते, लेके लगाते रहते आप अपने दर्द की गोली तो आपका शरीर तो डिजाइन नहीं हुआ दवाइयों के लिए, पेट्रोल की गाड़ी में डीजल डाल के देखिए जरा, चलेगी आपकी गाड़ी नहीं चलेगी, इतना कॉमन सेंस हमारे अंदर है, पर ये अपने लिए कॉमन सेंस कहां जाता है, आपका शरीर जब डिजाइन नहीं है केमिकल के लिए, उसको केमिकल से डाले जा रहे हैं सुबह से शाम। अरे साहब कोई पड़ोसी का लड़का ड्रग एडिक्ट नहीं है, आप ड्रग एडिक्ट है अपने घर में देख लीजिए बचपन से लेके कितनी दवाइयां खाई हैं आप, तो अगर इतना आप शरीर के साथ में क्रिमिनल एटीट्यूड रखेंगे, क्रिमिनल एटीट्यूड, क्योंकि ये जो कुछ करता है आप उसे खत्म कर देते, ये फीवर लाता आप फीवर डाउन कर देते, ये पेन क्रिएट करता दर्द लाता है कि भैया ठीक करो कुछ गड़बड़ है आपके अंदर, आप वो गड़बड़ ठीक नहीं करते, पेन को ही खत्म कर देते हो, रेड लाइट को तोड़ देते हो, है ना, रुकना रेड लाइट पे पड़े ही ना, तोड़ देते हो रेड लाइट को, उल्टी आती है उल्टी बंद कर देते हो, दस्त आता है सफाई करता आपका शरीर, आपके शरीर को वो बंद कर देते हो, तो मारेगा आपके कोरोना के वायरस को मारेगा कैसे अगर फीवर नहीं करने दोगे अपने शरीर को, तो क्रिमिनल बना दिया हमने अपने शरीर को, कुछ भी नहीं करने दे रहे, और फिर ये सोच रहे हैं कि ये सही भी रहे, ये तो हमारी गलती है ना, ऐसा नहीं हो सकता। तो व्हेनेवर यू क्रिएट अ रिस्क एंड व्हेन द रिस्क इज लॉन्ग टाइम रिस्क बिकॉज यू आर ईटिंग मेडिसिन एवरी फ्यू आवर्स एंड फॉर इयर्स एंड इयर्स, तो ये लॉन्ग टाइम रिस्क हो गया, एनवायरमेंट लॉन्ग टाइम रिस्क है, फूड लॉन्ग टाइम रिस्क है, आपका सोसाइटी जिस तरीके से आपने डिजाइन किया, एजुकेशन सिस्टम इकोनॉमी डिजाइन किया, लॉन्ग टाइम रिस्क है। जब ये करेंगे तो आपका इम्यूनिटी, आपको जो बचाने का तंत्र है वो तो कंफ्यूज हो गई, तो इसे ऑटोइम्यून डिसऑर्डर कहते हैं। दूसरे तरीके से आपके रीजनरेशन डीजनरेशन में गड़बड़ी है, यानी आपके शरीर में कोई चीज बन रही है कोई चीज बाहर निकल रही है, इस दोनों में इम्बैलेंस आ जाता है, ठीक है। तो ऑटोइम्यून डिसऑर्डर किसने क्रिएट किया, हमने ही तो क्रिएट किया। एक और सिंपल तरीके से समझाता हूं, जितना आसान तरीके से समझना चाहे समझे, बट आपकी जिम्मेदारी समझे, क्योंकि आपके नुकसान के लिए कोई भी जिम्मेदारी नहीं लेता। ये जो स्टेरॉयड आप खाते हैं, आखिरकार तो स्टेरॉयड आपको दे दिया जाता है, ये जो स्टेरॉयड खाते हो इससे आपके ऑर्गन डैमेज होते हैं, कल को किडनी फेल हो जाती है आपकी, कल को हार्ट फेल हो जाता है, और कुछ प्रॉब्लम लिवर फेल हो जाता है। मुझे बताइए कौन जिम्मेदारी लेगा, बचपन से आपने जो इम्यूनाइजेशन कराया, जो केमिकल डाला और हमेशा कोई ना कोई दवाइयां खाई, उससे आप इतनी तकलीफ में आ गए, अभी बताइए कौन जिम्मेदारी लेगा, आपका डॉक्टर लेगा, आपकी सरकार लेगी, वो WHO लेगा, वो अमेरिका लेगा जिसको आप रोज पैसा देते हो हथियार बना के आप पे रूल करने के लिए, आप जो दवाई खाते हो उसको पैसा मिलता, तो आप कोई नेचुरल दवाई भी नहीं खाओ, ये उसने बना रखा सिस्टम। अब ऑटो इम्यून डिसऑर्डर जो है वो बहुत आसानी से ठीक हो जाएगा, बहुत आसानी से ठीक हो, मैं आपको बता। अच्छा तो मैंने क्या बताया आपको, ऑटो इम्यून डिसऑर्डर सपोज कीजिए, एक और तरीका मैं बताता हूं उससे भी और भी समझ में आएगा। कहीं धुआं है, एक ट्रक से धुआं निकल रहा, आप वहां से गुजरते हैं, आप नाक पे कपड़ा रख लेते हैं ना, बंद कर लेते हैं, सांस कम लेते हैं ज्यादा लेते हैं, आप सांस कम लेते हैं ना, रोक लेते हैं सांस को, ठीक है, तो सांस लेने से आपके शरीर में कोई चीज बनती है। सिंपल तरीका, जितना सिंपल हो उतना सिंपल में समझिए, क्योंकि ये आपकी जिम्मेदारी है कि आप समझें। प्रोग्राम ज्वाइन करना नहीं करना वो आपका डिसीजन, आई डोंट केयर, मगर आपको समझ में आए ये मेरी जिम्मेदारी है। तो आप इनहेलेशन करते हैं उससे आपके शरीर में कोई चीज बनती है, आप एक्सहेलेशन करते हैं तो कोई खराब चीज आपके शरीर से बाहर जाती है। तो पहला पार्ट, ये ट्रक के धुएं में ही आपकी सांस बंद होती है क्या? अगर आप वातावरण को बदल दें तो आप कम सांस नहीं लेंगे? आप तो 24 घंटे कम सांस ले रहे हैं,
तो ऑटो इम्यून डिसऑर्डर तो हो गई। तो अगर केवल और केवल मैं इस तरीके से बताऊं कि केवल और केवल इनहेलेशन एक्सहेलेशन को अगर आप बैलेंस कर दें तो ऑटो इम्यून डिसऑर्डर ठीक हो जाएगा, और दूसरा पक्ष जब ऑटो इम्यून डिसऑर्डर होता है तो आपकी इनहेलेशन एक्सहेलेशन बिगड़ जाती है, उसको अगर आप ठीक कर दें तो आपका ऑटो इम्यून डिसऑर्डर, क्योंकि ये रीजनरेशन और डीजनरेशन का इम्बैलेंस है। अब तीन चीजें बता, और दूसरे पूरा अगर आपको हेल्थ चाहिए तो क्या करना पड़ेगा, तीन चीजें बता रहा हूं। उसमें सारी चीजें आ जाती हैं वैसे, लेकिन और भी अलग अलग तरीके से हम एक्सप्लोर करेंगे प्रॉब्लम्स को। आप अपने शरीर का स्ट्रेंथ बैलेंस और रिदम बना लीजिए। क्या बोला, स्ट्रेंथ यानी आप जो भोजन करते हैं उसको पचाता कौन है, आपका शरीर ही पचाता है ना, तो शरीर को जोर लगाना होता है ना, तो भोजन से आपके शरीर में जोर नहीं आएगा, भोजन जब करेंगे तो आपका शरीर जोर लगाएगा उसको पचाने के लिए। तो पहली बात, उतनी जान होनी चाहिए, उतना स्ट्रेंथ होना चाहिए, हार्ट बीट अगर ठीक नहीं है तो स्ट्रेंथ होना चाहिए ना उसके हार्ट बीट ठीक रखने का। तो स्ट्रेंथ ताकत अपने ऑर्गन्स की, अपने अंदरूनी ऑर्गन और फंक्शन की ताकत। बैलेंस, आपका शरीर बैलेंस में काम करता है, जैसे मैंने बताया रीजनरेशन डीजनरेशन, कोई चीज बनना और निकलना, ये दो का बैलेंस है। आपका हार्मोनल बैलेंस होता है ना शरीर में, हार्मोन का बैलेंस गड़बड़ हो रही है। डायबिटीज क्या है, इंसुलिन का इंबैलेंस। थायराइड क्या है, थायरोक्सिन का इंबैलेंस। तो इनफर्टिलिटी क्या है, अगेन हार्मोन का इंबैलेंस। आपके पेट की प्रॉब्लम या कोई बीमारी क्या है, किसी ना किसी चीज का इंबैलेंस आपके शरीर में होगा। तो बैलेंस दूसरा फैक्टर। तीसरा फैक्टर क्या है, रिदम, लय। आपके शरीर को एक लय चाहिए, जैसे सांस की एक लय है, हार्ट बीट एक लय है, किडनी जो फंक्शन करता है ना उसका एक लय है, लिवर फंक्शन करता है ना उसका एक लय है, उसका एक रिदम है। अगर वो रिदम बिगड़ जाएगा तो आपका वो ऑर्गन ठीक से फंक्शन नहीं कर पाएगा। दूसरे तरीके से समझाओ तो आप अपना मेटाबॉलिज्म ठीक कर, लय मतलब मेटाबॉलिज्म, आप जो खाते हैं उससे जो चीजें बनती हैं उसका एक लय है। तीन चीजें ठीक कर लीजिए। अब ये कैसे कर सकते हैं, तो एक्सपेरिमेंट करेंगे तो पता चलेगा। थोड़ा अपने बाई हथेली को ऐसे रखें, दाएं मुट्ठी से बांध लें और थोड़ा जोर लगाएं, स्ट्रेंथ पैदा करें, जोर लगा के रखें। होल्ड इट, देखिए आपने सांस रोक रखा, जोर लगा के रखिए, वहीं पर रोक के रखिए, देखिए सांस रोक रखा आपने, तो आप जोर कैसे लगाते हैं, सांस रोक के लगाते हैं ना। अगर आपकी सांस रोकने की क्षमता कम हो जाती है तो आपका स्ट्रेंथ कम हो गया। वेट उठाना, जब वेट उठाते हैं तो क्या करते हैं, सांस रोक के वेट उठाते हैं कि नहीं उठाते, नहीं उठाया कभी आपने, ट्राई कर लीजिए। किसी रस्साकस्सी खेलिए, खींचा है किसी को, ये जो खींचने का जोर है कैसे लगाते हैं, सांस रोक के लगाते हैं, ट्राई करके देख लीजिए, हाथ को ऐसे फंसा लीजिए, खींचे और होल्ड करके रखिए, देखिए सांस रोक रखी होगी आपने। हाँ, खींचने का जोर कम हो गया, धक्का देने का जोर कम हो गया। जंप कैसे करते हैं, हाउ डू यू जंप, जंप कैसे करते हैं, सांस रोक के जंप करते हैं। अदरवाइज ऑब्जर्व योर सिस्टम, आपको किताब से ज्यादा ऑब्जर्वेशन की जरूरत है। You are looking too much into Google and books. You are not looking too into life. जीवन की तरफ देख नहीं रहा। तो अगर जोर कम हो गया आपका, इसका मतलब अंदर ऑर्गन का जोर भी कम हो गया आपका, तो उसको कैसे बढ़ाएंगे, इसका मतलब हुआ कम क्या, आपकी सांस रोकने की क्षमता कम हो गई, कैपेसिटी टू होल्ड योर ब्रेथ कम हो गया। पहली बात, स्ट्रेंथ कम हुआ तो ब्रेथ होल्ड कैपेसिटी कम हो गई। कोरिलेट कीजिए, ब्रेथ होल्ड कैपेसिटी बढ़ा दीजिए, स्ट्रेंथ बढ़ जाएगा। ठीक है, मैं बड़े सिंपल शब्द में समझा रहा हूं, इसमें लूप होल्स हैं, क्योंकि जब मैं कुंभक के बारे में बता रहा हूं, इट्स अ वास्ट सब्जेक्ट, इट्स अ यूनिवर्स ऑन इट्स ओन, मैं उसको जितना आसान भाषा में हो सकता है समझाने की कोशिश कर। अच्छा, दूसरी बात, बैलेंस कैसे बनाते हैं, आप बैलेंस कैसे बनाते हैं? तो क्या कीजिए, एक्सपेरिमेंट कैसे करेंगे, किसी को खड़े होकर बोलिए कि आपको धक्का दें,
ये कभी भी कर लीजिए, आप संभालेंगे अपने आप को, कैसे संभालेंगे? कभी चक्कर आता है आपको, संभालने की कोशिश करते हैं, कैसे संभालने की कोशिश करते हैं? क्या करते हैं अंदर आप सांस रोक लेते हैं, नहीं तो एक काम कीजिए, एक टांग पे खड़े हो जाइए, बैलेंस करने की कोशिश कीजिए और अंदर देखिए आप कैसे बैलेंस करने की कोशिश करते हैं। यू होल्ड योर ब्रेथ, किसी चीज पे फोकस करने की कोशिश कीजिए, आप सांस रोक लेंगे। जब किताब भी पढ़ रहे होते हैं अगर ज्यादा एंगेज हो जाते हैं किसी चीज में, आपकी सांस रुक जाती है, आपका फोकस भी बैलेंस भी उसी से बढ़ता। तो बैलेंस नहीं कर पा रहे अपने आप को, यानी बारिश आई और बीमार पड़ गए, यानी बाहर के फोर्स लगे और आप गिर गए, यही तो बैलेंस है ना। रेड लाइट पर छोटे बच्चे होते हैं ना, वो बारिश में भी वही मिलेंगे आपको, ठंड में भी वही मिलेंगे, गर्मी में भी वही मिलेंगे, उनको कोई बीमारी नहीं होती। और जो सोसाइटीज में, अच्छी सोसाइटीज में रह रहे हैं बच्चे, वो जरा सी एक बारिश की फुहार में बाहर गए, सर्दी जुकाम चल। तो बाहर जो फोर्स आपको गिराने की कोशिश कर रहे हैं, इसी को तो इम्यूनिटी कहते हैं ना। अगर बाहर का वातावरण या बाहर से कोई फोर्स आपको गिराने की कोशिश कर रहा है, तो आप संभालें कितना, आपका रेजिलियंस, आपकी सहन शक्ति, उसी को तो इम्यूनिटी कहते हैं। सहन शक्ति किससे आती है? आपके सांस रोकने की क्षमता से। उतना ही बैलेंस कर पाएंगे जितनी आपकी सांस रोकने की क्षमता होगी, वो तो कमजोर हो गई अब, तो बैलेंस बनाना पड़ेगा। स्ट्रेंथ बैलेंस दो बात की, रिदम, लय। लय, कभी आपने कोई क्लासिकल डांस सीखा या डांस या गायकी, वोकल सिंगिंग कभी सीखा आपने, या फिर कभी आपने कुछ गेम खेला, कोई गेम खेला, कोई स्पोर्ट्स खेला, कुछ खेला आपने, आप अपने शरीर को इस्तेमाल करते हैं, एक तरीके से इस्तेमाल करते हैं। ऐसा तो नहीं है कि आप कैसे भी इस्तेमाल करते हैं, किसी चीज को करने के लिए आप अपने शरीर को एक तरीके से इस्तेमाल करते हैं। तो वो रेगुलेशन मैकेनिज्म क्या है आपके अंदर, जिसकी वजह से जैसे चाहे हाथ को इस्तेमाल करें, जैसे चाहे पांव को इस्तेमाल करें, वो क्या है रेगुलेशन, वो क्या चीज है जिसको पकड़ के आप अपने हाथ पांव को अपनी मर्जी से इस्तेमाल करते हैं, एक रिदम बनाते हैं। वो डिफरेंशियल ब्रेथ होल्ड है, वेरिएबल ब्रेथ होल्ड है, अलग अलग अनुपात में सांस रोक के आप करते हैं ये काम। कहानी फिर से वहीं पे आ गई कि आपकी सांस रोकने की क्षमता कितनी। स्ट्रेंथ बैलेंस और रिदम, रिदम बैलेंस और स्ट्रेंथ, इसी को भाव राग और ताल कहते हैं। क्या कहते हैं? भाव राग और ताल, भाव र त। आपके देश के नाम में ही हेल्थ की कुंजी छुपी है, उसको खोलने की जरूरत पड़ेगी आपको। तो तीन चीज अगर आप एस्टैब्लिश कर लें तो आपको हेल्थ मिल जाएगा, इम्यूनिटी जो है ना आपकी स्ट्रांग हो जाएगी, ऑटो इम्यून डिसऑर्डर खत्म हो जाएगा, 100% खत्म हो जाएगा, दवाई से नहीं होगा, जो आपके शरीर ने लूज किया उसको वापस री एस्टैब्लिश कर दीजिए, स्थापित कर दीजिए, तो आप 100% आपका ऑटो इम्यून डिसऑर्डर निकल जाएगा, रूमेटॉइड आर्थराइटिस 100% निकल जाएगा। केवल टाइम अलग अलग लगेगा हर एक के, क्योंकि जब हम रिवर्स करेंगे इसको, जब हम वापस से स्थापित करेंगे, तो आपका शरीर किस लेवल ऑफ डैमेज तक चला गया है, वो बीमारी से हो चाहे नहीं हो, मगर आपने उसको ठीक करने के लिए जो स्टेरॉयड, जो बाकी चीजें ली, उससे कितना नुकसान हो चुका है, उसको केवल टाइम पीरियड का फैक्टर है कि कुछ बहुत जल्दी इससे निकल जाएंगे, कुछ को बहुत टाइम लग जाएगा। मगर मैं आपको डील देता हूं, मैं आपको एक डील देता हूं, चलेगा? मैं कहता हूं चलो मैक्सिमम टू मैक्सिमम कितना, मैं कहता हूं चलो ठीक है 3 साल में आप बिल्कुल 100% बिल्कुल निकल जाओगे। अब मुझे बताइए क्या ये खराब डील है? आपके पास ऑप्शन ही नहीं है आपके पास कोई ऑप्शन ही नहीं है। ये 3 साल के अगर मैं इसे 5 साल भी बोलू ना, तो इससे बेटर डील कुछ भी नहीं हो सकते। बट फिर वापस कहानी कहां से शुरुआत होती है? यहीं से शुरुआत होती है। कौन बचाएगा आपको? आपका शरीर बचाएगा। उसके वो फैक्टर्स इंप्रूव कर दीजिए। कैसे करेंगे? कुंभक के अलावा कोई चारा भी नहीं, तो उससे आप इसे इंप्रूव कर दीजिए, आप रूमेटाइड आर्थराइटिस और एनी काइंड ऑफ ऑटो इम्यून डिसऑर्डर उससे निकल जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन।
Okay, this is a question. Can non-vegetarians enroll? Non-vegetarian? हमने तो vegetarian, non-vegetarian का concept ही नहीं रखा हुआ. पहली बात, see, whatever you eat, we never interfere in whatever you are eating. ना ही कभी भी, अगर आप देखेंगे इस देश में जितनी भी चीजें एक्सप्लोर की गई उसमें ये फैक्टर कभी नहीं आया. ठीक है, तो सवाल ये पूछा गया एक गुरुजी से, एक शिष्य ने सवाल किया कि मेरे लिए क्या सही और क्या गलत है. तो उसके गुरु ने उसे बोला कि जिस चीज को आप सहन कर सकते हैं, झेल सकते हैं, वो आपके लिए ठीक, जिसको आप झेल नहीं सकते वो आपके लिए खराब. समझ रहे हैं मैं क्या बोल रहा हूं? ये हर चीज में लागू होता है. कौन सा काम करें, कौन सा काम नहीं करें, जिसका कर्म फल आप झेल सकें वो कर लीजिए, जिसका कर्म फल आप नहीं झेल सकें वो ना कीजिए. तो मैं कितना वेट उठाऊं? भाई जितना आपकी क्षमता उतना उठा लो. ज्यादा उठाओगे तो आपका शरीर जवाब दे देगा. तो मैं, मुझे क्या खाना चाहिए? वापस से खाना आपके शरीर के बारे में. तो आप अपने शरीर से पूछ ले क्या चीज मैं हजम कर सकता हूं या कर सकती हूं, वो आपके लिए ठीक है. जो नहीं कर सकते वो आपके लिए ठीक नहीं. इसमें ये वेजिटेरियन और नॉन वेजिटेरियन कहां से आया? तो ये सब चीजें आपने दिमाग में वैसे ही फंसा के रखी हुई है. पहली बात तो देखिए, आप कभी भी कोई चीज ऑब्सेसिव होके करते हैं तो वो ठीक होता नहीं है. लेकिन ग्लानी से भी नहीं भरना. धीरे धीरे अगर आप अपने शरीर को इंप्रूव करेंगे तो आपकी क्रेविंग्स खत्म हो जाएंगी. क्रेविंग कमजोरी होती है, जिसके बगैर आप रह नहीं पा रहे वो आपकी कमजोरी है. जब आप शरीर को मजबूत करेंगे तो ऐसी कोई चीज नहीं है जिसके बगैर आप रह नहीं सकते, या ऐसी कोई चीज नहीं होगी जो आपके लिए बहुत ज्यादा जरूरी होगी. तो अपनी जठराग्नि बढ़ाइए, आपको जो मर्जी खाना हो खाइए, मगर आपकी जठराग्नि कमजोर है तो आपको हल्का भोजन ही लेना पड़ेगा. तो हम तो क्या काम कर रहे हैं? हम तो आपकी जठराग्नि बढ़ा रहे हैं. हम तो कह रहे हैं कुछ भी खाइए आपको प्रॉब्लम नहीं आएगा. हम उस तरफ में जा रहे हैं, मगर फिलहाल के लिए आप जो हजम कर सकें वही खाइए. There is nothing about vegetarian, non-vegetarian. Aparajita ma'am writes, I have joint pain started after I took my second vaccine. All the joints are affected gradually. Now all my joints are in too much pain. Doctors could not diagnose the disease. Okay, दो तीन चीजें हैं, उन सबका जवाब एक ही साथ में मैं दे देता हूँ. कुछ लोग कह रहे हैं IBS और इस तरीके की चीज. So whenever you interfere और आप अपने शरीर के अंदर कोई ऐसी चीज डालते हैं, वैक्सीनेशन का मतलब क्या होता है? आपके शरीर में आपने कुछ कीटाणु, कुछ ऐसे वायरसेस डाल दिए, थोड़े अमाउंट में डाल दिए, तो आइडिया ये है कि आपका शरीर उससे लड़ेगा, उससे इम्यूनिटी पैदा हो जाएगी, उससे और ठीक होगा. मगर ये जो पूरा प्रोसेस वैक्सीन बनाने का है, इसमें बहुत सारे चेंजेस आ गए हैं और ये चेंजेस बहुत अच्छे नहीं है. वैक्सीनेशन हमारे देश में सबसे पहले शुरू हुआ. अच्छा, कुछ ज्ञान भी बीच बीच में मिलता जाएगा. आपको लगता है कोई फिरंगी वैक्सीन बनाया? नहीं नहीं, हमारे देश में तो वैक्सीन की माता भी है, शीतला माता. तो हजारों साल पहले हमारे देश में वैक्सीनेशन शुरू हुआ था. इम्यूनाइजेशन बेसिकली कहेंगे, वो शुरू हुआ था. इनोक्यूलेशन शुरू हुआ था 8000 साल से भी पहले के हिस्टोरिकल रिकॉर्ड्स हैं. और ये पाश्चात्य देश में तो अभी आया है, कुछ समय पहले ही उन्होंने ही हमसे चुराया है. ये सभी फिरंगी चोर हैं, एक नंबर के चोर हैं. तो अब वैक्सीनेशन जब इन्होंने करना शुरू किया तो उसको भी अब ये केवल एक ही टर्म में सोचते हैं कि मेरा फायदा कैसे होगा, बाकी जाए भाड़ में. तो ये जिस तरीके से वैक्सीन बनते हैं तो वो बहुत सारी केमिकल्स चाहिए होते हैं, अनवांटेड केमिकल्स चाहिए होते हैं उसके लिए. आपके शरीर में जब ये डाला जाता है तो सबसे पहला प्रभाव कहां पड़ता है? आपका मेटाबॉलिक सिस्टम हिल जाता है. मेटाबॉलिक सिस्टम का मतलब क्या होता है? आपको याद है
बड़े बुजुर्ग कहते थे सारी प्रॉब्लम पेट से शुरुआत होती है, पेट से ही हर एक प्रॉब्लम की शुरुआत होती है। वो दरअसल कहना चाहते थे कि जो मेटाबॉलिज्म है वो प्राइमरी है आपके, यानी कि कोई भी चीज आपके शरीर में एक चीज से दूसरे में बदलती है, यानी आपका भोजन जो है वो कैसे बदलता है, 7 अलग अलग टिश्यूज में बदलता है। रस रक्त मांस मेद अस्थि मज्जा शुक्र, 7 टिश्यू क्वालिटीज हैं इसमें बदलता है, और इसके लिए 6 लेवल पे मेटाबॉलिज्म एनर्जी चाहिए होती है आपके बॉडी। तो कभी भी इंटरवेंशन करेंगे, कोई अनजानी चीज आप शरीर में डालते हैं, तो सबसे पहली चीज क्या इंपैक्ट होती है, मेटाबॉलिज्म। और दूसरे शब्द में बोले तो मेटाबॉलिज्म का पहला स्टेप है आपका लिवर। तो आप जब भी कोई केमिकल शरीर के अंदर डालते हैं तो बॉम्बार्डिंग कहां होती है, वो लिवर में जाके बॉम्बार्डिंग होती है उसकी। लिवर सभी का वीक है, लेकिन लिवर गऊ है, हमारे शरीर का गाय है। 95% तक डैमेज नहीं होगा तो बताएगा नहीं, तो आप टेस्ट करा लीजिए, बिल्कुल ठीक, कुछ भी नहीं आएगा। लेकिन टेस्ट में अगर आ गया इसका मतलब वो 95% डैमेज हो चुका। तो आप ये मान के चलिए आपके लिवर जो है वो ऑलमोस्ट सभी का किसी ना किसी लेवल पे नुकसान हुआ है। अब इसका इसका प्रूफ कहां मिलेगा आपको, प्रूफ कहां मिलेगा? प्रूफ आपको मिलेगा क्रॉनिक डिजीज, मेटाबॉलिक डिजीज बढ़ रहे हैं या कम हो रहे हैं। तो मेटाबॉलिक डिजीज कौन कौन से हैं? डायबिटीज बढ़ रही है कम हो रही है? बढ़ रही है। दूसरा मेटाबॉलिक डिजीज कौन सा है? थायराइड का इश्यू, बढ़ रहा है कम हो रहा है? बढ़ रहा है। तीसरा मेटाबॉलिक डिजीज क्या है? कैंसर, ऑटोइम्यून डिसऑर्डर से लेके कैंसर, बढ़ रहा है कम हो रहा है? बढ़ रहा है। तो आपका मेटाबॉलिज्म वीक है ही, आप ये मान के चलो। तो सभी ना ऐसे मान के चलो कि लैंडलाइन पे हम लोग खड़े हुए हैं, एक ऐसे रास्ते पे चल रहे हैं जहां लैंडलाइन बिछा हुआ है। आपको मालूम नहीं, नेक्स्ट डे यू विल क्रैश, आपको हॉस्पिटल ले जाया जा सकता है, आपके ऑर्गन क्रैश हो जाए। यही केवल बीमार लोग ही क्रैश नहीं होंगे, हेल्दी लोग क्रैश ज्यादा होंगे अगले आने वाले 10 साल में, ऑब्जर्व कीजिए। आज भी न्यूज को सुनते हैं, ट्रेडमिल पे हार्ट अटैक आ गया, 40 साल का इंसान, 35 साल का इंसान, 45 साल का इंसान, स्पोर्ट्स में माना हुआ सबसे हेल्दी, हार्ट अटैक से मर गया। ये आप न्यूज जरा देखते रहिए, जो दूसरों को हंसाने वाला था उसी को हार्ट अटैक आ गया। तो न्यूज देखते रहिए, योर बॉडी इज गिविंग अप। इतना टॉर्चर कर दिया इसको कि ये शरीर अब निपटना चाहता है, कहता है भैया छोड़ दो। सो दिस विल हैपन। सो अनलेस एंड अंटिल, बचाएगा कौन अभी आपको ऐसी स्थिति से, बचाएगा कौन आपको? आपका शरीर और कोई नहीं बचा सकता, और कोई भी नहीं बचा सकता, क्योंकि हार्ट अटैक से अगर मरना होगा तो 4 मिनट में क्रैश हो जाएगा वो इंसान। आप सोचते हैं हॉस्पिटल ने बचा दिया, आज तक तो नहीं बचाया किसी हार्ट अटैक। तो अगर शरीर ने बचा दिया तो ही वो आप हॉस्पिटल पहुंचेंगे और फिर बचेंगे। तो बचाया तो आपके शरीर ने अल्टीमेटली। तो अपने शरीर की क्षमता बढ़ानी पड़ेगी आपको, आपको बचाने की रेजिलियंस, सहन शक्ति, दर्द सहने की क्षमता, ऑर्गन फंक्शन, ऑर्गन स्ट्रेंथ, ये चीजें आपको बढ़ानी पड़ेंगी। तो जब आप कोई ऐसी चीज लेते हैं तो एक चीज जो आपकी खराब हो जाती है, जैसे मैंने बताया मेटाबॉलिज्म, तो इसको और टेक्निकल बता देता हूं, आपकी समान वायु बिगड़ जाती है। समान वायु का मतलब क्या होता है? जब भी मेटाबॉलिट्स आप खाते हैं, कोई भोजन छोटे छोटे टुकड़ों में बढ़ जाता है, रक्त में चेंज हो जाता है, फिर वो डिस्ट्रीब्यूट होता है। ये डिस्ट्रीब्यूशन फैक्टर कम हो गया, समान दोष जब भी आपको आएगा तो आपके जॉइंट में पेन शुरू हो जाएगा। तो क्या करेंगे? समान कुंभक, फिर वो ठीक होगा। ठीक है, तो समान अगर बिगड़ गया, डिस्ट्रीब्यूशन फैक्टर बिगड़ गया, तो बढ़ा दीजिए, लेकिन बढ़ाना तो पड़ेगा। आप सोचेंगे मैंने वैक्सीन तो ले लिया, अब उसका नुकसान से मैं अपने आप ही ऐसे कुछ जादू हो जाए मैं निकल जाऊं या दवाई खा के निकल जाऊं, ऐसा कभी नहीं होने वाला।
आपने जो नुकसान किया उसकी भरपाई तो करनी पड़ेगी आपको, उसको रिवर्स तो करना पड़ेगा। IBS इरिटेबल बाउल सिंड्रोम एक दूसरा एग्जाम्पल है कि जहां आपका शरीर कुछ चीजों को सहन ही नहीं कर पाता, तो आपके सिस्टमिक सहन शक्ति कमजोर हो गई है। इसको अलग अलग तरीके से आप समझाया जा सकता है। यहां जैसे कहते हैं कि इनर लाइनिंग वीक हो गई, वहां पे नर्व वीक हो गए, ऐसा कुछ भी बताइए, मगर इतनी सारी बातें बताने के बाद भी IBS का इलाज तो नहीं है। आपकी आंतें काट दी जाएंगी, फिर कहीं और से काट दी जाएंगी, फिर कहीं और से काट दी जाएंगी, इलाज तो है ही नहीं। तो ऐसे आपको मैं और दूसरे तरीके से समझाऊंगा। अगर आप ये मान के चलें कि इरिटेशन हो रही है आपके इंटेस्टाइन में, तो क्यों हो रही होगी? यहां वहां पे स्किन पतली हो गई होगी, बन नहीं पा रहे स्किन, अंदरूनी लाइनिंग नहीं बन पा रहा, तो क्यों नहीं बन पा रहा? वापस आ जाइए, मेटाबॉलिज्म वीक है, कैसे बनेगा? मेटाबॉलिज्म स्ट्रांग करेंगे वो लाइनिंग भी बनेगी, और अगर कोई नर्व का डीजनरेशन हुआ तो रीजनरेशन भी होता है कुंभक से, पैरालिसिस भी ठीक हो जाता है, ठीक है ना, लॉक जॉ ठीक हो जाता है, ड्रॉप फुट ठीक हो जाता है, फ्रोजन शोल्डर ठीक हो जाता है, माइस्थीनिया ग्रेविस ठीक हो जाता है, क्योंकि इसमें रीजनरेशन होता है आपके नर्वस सिस्टम का, जिसकी वजह से ठीक होता है। हमारे पास में बहुत केसेस ऐसे, एक मैराथन रनर ड्रॉप फुट हो गया, फिर उसने कुंभक करना शुरू हुआ किया तो वापस से दौड़ने की प्रैक्टिस करने लग गई। तो ऐसे बहुत केसेस आते हैं हमारे पास में, और जो अपने शरीर पे डिलीजेंटली काम करते हैं उनको उनके निश्चित टाइम में 100% रिजल्ट मिलेगा ही मिलेगा। इनसोम्निया किसी ने बताया, हाँ नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ लीजिए। ओके, लवीना मैम सेज माय 80-year-old एल्डरली मदर हैज इनवॉलंटरी टंग मूवमेंट व्हाइल अवेक, मेडिसिंस हैव नॉट हेल्प्ड, इज देयर एनी होप फॉर इट्स क्योर? इनवॉलंटरी टंग मूवमेंट और इस तरीके से और भी चीजें जो कि वीक लेग्स हैं या कंट्रोल नहीं हो रहा है ना, आपके लिम्स पे कंट्रोल, हाथ पांव कंट्रोल में नहीं आ रहे, इस तरीके की कोई भी प्रॉब्लम उठा लीजिए, चाहे उसे आप किसी भी नाम से बुलाइए, ठीक है ना, चाहे आप किसी भी नाम से बुलाइए, मैं आपको बहुत सिंपल तरीके से बता देता हूं प्रॉब्लम कहां की है, ठीक है, और उसको ठीक कैसे कर सकते। तो शुरुआत में ही मैंने सॉल्यूशन बता दिया था, उसको आप एक्स्ट्रापोलेट कीजिए, इस पर लेके आइए। जब आप हाथ या टंग या कोई चीज कंट्रोल करनी होती है तो उसको कंट्रोल करने के लिए करते क्या है? कंट्रोल करने के लिए आप सांस रोकते, तो उसके जरिए क्या एक ट्रिगर जाता है आपके नर्वस सिस्टम के थ्रू उस एरिया में जिसकी वजह से आप रोक पाते। पहली चीज ब्रेथ होल्ड कैपेसिटी, दूसरी चीज नर्व स्ट्रेंथ, नसों का स्ट्रेंथ, वो कमजोर हो गया आजकल क्योंकि मेटाबॉलिज्म कमजोर हो गया, रीजनरेशन नहीं हो रहा तो डीजनरेशन ज्यादा होगा। दो चीजें, पहली चीज ब्रेथ होल्ड कैपेसिटी, दूसरी चीज स्ट्रेंथ ऑफ द नर्व्स। ब्रेथ होल्ड कैपेसिटी जैसे ही आप बढ़ाते हैं आपका मेटाबॉलिज्म भी इंप्रूव होगा, नर्व का रीजनरेशन शुरू हो जाएगा। तो कुछ समय के बाद में जैसे मैंने बताया लॉक जॉ, ऐसे लोग हैं जो बोल नहीं पाते थे, उन्होंने कुंभक करना शुरू किया और वो बोलना शुरू कर गए। जब भी आप बोलते हैं तो उसमें आपकी जीभ मिक्सर का काम करती है, साउंड के मिक्सिंग का काम करती है। तो अगर आप बोल नहीं पा रहे ठीक से, हकला रहे हैं, वहां भी आपका टंग पे कंट्रोल नहीं है, यानी कि ब्रेथ होल्ड कैपेसिटी कम है, दूसरी चीज क्या कमजोर है, आपकी नसें कमजोर है उस एरिया में, ये दोनों एक साथ बढ़ जाती हैं। तो माइस्थीनिया ग्रेविस के कुछ पेशेंट है या फिर ऐसे भी पेशेंट हैं जो जिनके कंपवात यानी कि हाथ पांव जो है कंट्रोल में नहीं आते, वो कुंभक करना शुरू करते हैं और उनके हाथ पांव कंट्रोल आना शुरू होते हैं, मगर नर्वस रीजनरेशन में थोड़ा टाइम लगता है। मगर इतनी बात तो पक्का तय है कि आपकी लाइफ बहुत अच्छी हो जाएगी। तो करते रहेंगे, कुछ समय के बाद में वो चीज खत्म भी हो जाएगी। मगर आज जो बिल्कुल भी कंट्रोल नहीं है, अगर आपका इतना कंट्रोल आ गया कि आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही है,
तो कम से कम उस स्थिति में तो आ जाना चाहिए सभी, और वो आप इससे आ सकते हैं। सुनील कुमार सर सेज आई हैव स्वेलिंग इन लेफ्ट टेस्टिकल्स। देखिए स्वेलिंग, व्हेन यू से स्वेलिंग, अब मैं आपको एक शब्द बताता हूं जो हर जगह इस्तेमाल होता है, आईटिस, आई टी आई एस, क्या बोलते हैं, आर्थराइटिस, आईटिस हो गया ना लास्ट में, रूमेटॉइड आर्थराइटिस। तो आईटिस जहां भी शब्द आता है, कोई भी, ये मसल में भी आ सकता है, ये ऑर्गन के भी आ सकता है, तो पैनक्रियाटाइटिस, पैनक्रियास में स्वेलिंग हो गई। तो आईटिस जब भी आता है इसका मतलब होता है इन्फ्लेमेशन, इन्फ्लेमेशन, इन्फ्लेमेशन क्या होता है, इनफ्लेम का मतलब जलन, ज्वलनशीलता उस एरिया में आ गया। अब एक काम कीजिए, कैसे आपको अंदाजा लगेगा ये आईटिस या फिर ज्वलनशीलता है क्या, तो आप अपने हाथ को खरोच दीजिए नाखून से, जलन होगा, या आप कोई केमिकल एसिड डाल दीजिए थोड़ा सा, जलन होगा। फिर उसको ठीक कैसे करें, कैसे ठीक करें, आप थोड़ा घी लगा लो वहां पे, जलन कम होगा कि नहीं होगा, कम हो जाएगा जलन। तो जब आप गोली खाते हैं, केमिकल है वो लिवर में फटता है, तो लिवर को जलन होगा, लिवर को जलन होगा, तो लिवर पे तो आप घी नहीं लगा सकते, तो लिवर अपना घी खुद ही बना लेगा, इसको कहते हैं फैटी लिवर, सुना है नाम आपने, लिवर इतना घी क्यों बना रहा है अपने अंदर, अरे उसको जलन हो रही है भाई, जलन देना कम करो ठीक हो जाएगा। दूसरा शब्द आपने सुना होगा कोलेस्ट्रॉल, ट्राइग्लिसराइड, ये बहुत बढ़ रहे हैं लोगों के, क्यों बढ़ रहे हैं, क्योंकि आप जो अंदर डाल रहे हैं ना वो जलन क्रिएट कर रहा है अंदर, तो आपको बचाने के लिए कोलेस्ट्रॉल उस जलन को कम करता है। जिनका भी कोलेस्ट्रॉल हाई होता है उनको कभी भी कोई किसी तरीके की प्रॉब्लम नहीं आती है, जिनका ट्राइग्लिसराइड, क्योंकि उससे आपके एंटी स्ट्रेस स्टेरॉइड्स एंड हॉर्मोन्स बनते हैं आपको बचाने के लिए। तो अगर स्टेरॉइड आपके बॉडी में चाहिए नेचुरल, तो आपका कोलेस्ट्रॉल से ही बनेगा, आपके ट्राइग्लिसराइड से बनेगा, मगर आप एक स्टैटिन खाओगे और उसको कम कर दोगे तो टॉर्चर कर रहे हो अपने बॉडी को। एक सिंपल सी बात देखो, इसमें मैं आपको बताऊं कि ये बहुत विशाल, बहुत बड़ी चीज है, मैं समझाने बैठूंगा तो घंटों तक बात करता रहूंगा, मगर एक चीज आप समझ जाइए कि अगर इरिटेशन है, इन्फ्लेमेशन है, पहली चीज आपको लिवर को एड्रेस करना ही पड़ेगा, दूसरी चीज आपका स्ट्रक्चर मेंटेनिंग फैक्टर होता है, उसे कहते हैं व्यान पक्ष, जो आपके स्ट्रक्चर को मेंटेन करता है। तो अगर स्ट्रक्चर कहीं पे स्वेलिंग आ गई है, स्ट्रक्चर खराब हो गया है, तो आपको व्यान पक्ष ठीक करना ही पड़ेगा। अगर उस वहां पे कोई डिपोजिशन है, वाटर रिटेंशन है, एयर रिटेंशन है, कोई भी ऐसी चीज रुक रही है, तो वो निकल जाएगी। और सिंपल तरीके से बताऊं तो आपके शरीर में कोई चीज रुक रही है, आप अंदरूनी प्रेशर क्रिएट करोगे तभी निकलेगा ना भाई, आपके किचन का सिंक ब्लॉक हो जाता है, वहां प्रेशर क्रिएट करते हो तब निकलता है। कुंभक का मतलब क्या, एक अंदरूनी प्रेशर, एक तरीके से, एक डिजाइंड तरीके से, एक रेगुलेटेड मैनर में हम क्रिएट करते हैं, तो ये चीज आपकी चली जाएगी। ठीक है जी, हाँ जी, नेक्स्ट क्वेश्चन। Who would like to ask their questions, please? You can unmute and ask your question. Anybody? Swami ji, कुंभक से क्या हम एडिक्शन से मुक्ति पा सकते हैं? एडिक्शन आ जाते हैं एडिक्शन के ऊपर, और मेंटल डिजीज, दोनों एक साथ बता रहा हूँ, ठीक है? जी जी, मेंटल डिजीज, इंसोम्निया भी मैं उसी के अंदर आपको ले लूंगा, इंसोम्निया, एनी काइंड ऑफ मेंटल डिसऑर्डर एंड एडिक्शन। तो एक चीज आप समझिए कि बिना सॉफ्टवेयर के हार्डवेयर काम नहीं करता, ये आप जानते हो ना, आपके फोन का सॉफ्टवेयर नहीं है ना जो फोन में डलता है,
वो नहीं है तो आपका फोन काम नहीं करेगा, कंप्यूटर काम नहीं करेगा। तो हमारे शरीर का सॉफ्टवेयर जिसे हम मनस कहते हैं, क्योंकि देखो एलोपैथी या फिर वेस्टर्न साइंस में माइंड को डिस्क्राइब करने के लिए कोई डेफिनेशन भी नहीं है उनके पास, और कोई एक भी मेंटल डिसऑर्डर ठीक नहीं होता, एक भी ठीक नहीं होता भाई। बीमारी में तो फिर भी इंफेक्शन ठीक होते हैं, 80% बीमारी तो ठीक नहीं होती, चलो मान लिया 20% तो ठीक होती है कम से कम। मेंटल डिजीज में तो एक भी नहीं होता, क्योंकि उस पर काम ही नहीं किया गया, उनको मालूम ही नहीं किया ये है क्या चीज। तो ये ऐसी है कि कभी कभी ट्रैफिक जब आप मतलब रोड क्रॉस करते हो ना, तो क्या करते हो, अगर कोई बहुत तेजी से गाड़ी आ रही है तो आप मुंह छुपा लेते हो ना, उससे आप देखते ही नहीं है। यही काम हम कर रहे हैं, वो इतना बड़ा मॉन्स्टर हो गया है कि उस तरफ देखना ही नहीं चाहते। तो बिना मेंटल इश्यू हुए जिसे हम कहते हैं, या बिना मनस के खराब हुए, आपको शरीर पे रोग नहीं आ सकता। इसका मतलब जो इंसान रोगी है उसका मानसिक रुग्णता तो है ही उसके अंदर, किसी भी लेवल पे हो, किसी भी लेवल पे हो। अब ये बताइए कि एडिक्शन का मतलब क्या है, एडिक्शन का मतलब क्या है, अगर आप इसको सिंपल डिफाइन कर देंगे आपको भी मालूम है कैसे निकलना। तो एडिक्शन का मतलब होता है कोई चीज जिसके बगैर आपको रिलीफ नहीं मिलता, आप रिलैक्स नहीं कर सकते, आपका शरीर रिलैक्स नहीं करता या अच्छा फील नहीं करता। तो आपके शरीर में रिलैक्स होने की क्षमता कम हो जाती है तो आप कोई सपोर्ट लेते। केवल ड्रग एडिक्शन ही नहीं होता है, आप सोचते हैं केवल ड्रग एडिक्शन होता है, नहीं नहीं, कोई दवाई नहीं, दारू नहीं, सिगरेट नहीं, गुटखा नहीं, केवल वही एडिक्शन नहीं होते, गॉसिपिंग भी एडिक्शन होता है ना, गप्पे मारना भी एडिक्शन होता है, उसके बगैर कुछ लोग रिलीफ नहीं पाते, ज्ञान झाड़ना भी एडिक्शन होता, बहुत सारी चीजें, कोई चीज जबरदस्ती किसी के साथ चिपकना, फोन पे फेसबुक पे चिपके रहना, निकल नहीं पाना भी तो एडिक्शन है। एक सीरियल देखते नहीं है तो परेशान हो जाते हैं, क्या ये एडिक्शन नहीं है। तो एडिक्शन बिना उसके आपको अच्छा फील नहीं होता, एडिक्शन को समझ लीजिए, बिना किसी सपोर्ट के आप अच्छा फील नहीं कर पा रहे, आप अपाहिज हो गए, आप अपाहिज हो गए अच्छा फील करने के टर्म्स में। तो एक और चीज इसके साथ में अगर जोड़ेंगे, अच्छा फील कैसे करते हैं, जब आपका शरीर रिलैक्स करता है तो आप अच्छा फील करते हैं। तो रिलैक्स कैसे करता है आपका शरीर, रिलैक्सेशन फैक्टर कैसे है, जब आपके एक्सहेलेशन पे कंट्रोल होता है तो आपका शरीर रिलैक्स कर सकता है। अब मैं आपको बताऊं 100% यहां पे जितने लोग हैं उनका एक्सहेलेशन पे कंट्रोल नहीं है। तो इसको मैं और भी तरीके से समझा सकता हूं, मगर ऐसे तरीके से समझाने की कोशिश कर रहा हूं जिससे आपको समझ में आ जाए, ताकि आप बहकावे में ना आए। तो आपके शरीर का रिलैक्सेशन एबिलिटी कम हो गया। अब इलाज बता दीजिए मुझे इसका, आपके शरीर की रिलैक्सेशन एबिलिटी को बढ़ाना पड़ेगा, सिंपल सिंपल, आपके शरीर की रिलैक्सेशन एबिलिटी को बढ़ाना पड़ेगा। अगर आप अच्छा फील कर रहे हैं बिना एक ड्रिंक के, बिना एक सिगरेट के, तो सिगरेट तो इरिटेंट होता है, आप वो पिएंगे आपको नुकसान होगा। अगर ये आप देखें कि मुझे जरूरत नहीं है रिलैक्स करने के लिए, तो आपको जरूरत नहीं है उसकी, फिर केवल एक संकल्प लेने की जरूरत है। दूसरी बात, आप रिलैक्स कैसे कर पाते हैं, एक चीज बता दिया कि जब आपका एक्सहेलेशन पे कंट्रोल था, दूसरी चीज स्ट्रेंथ आपकी बॉडी में नहीं होगा, आप रिलैक्स नहीं कर पाओगे। कोशिश कर लीजिए, जितना मर्जी कोशिश करो, आपके शरीर में शक्ति नहीं होगी तो आप इरिटेटेड रहेंगे, गारंटीड। तो उस इरिटेशन से निकलने के लिए कोई ना कोई सपोर्ट लेंगे। दवाई खाने का भी एडिक्शन ही है लोगों को, कि रोज मुझे थायरॉक्सिन खाना है, रोज मुझे मेटफॉर्मिन खाना है, रोज मुझे कोई ना कोई एक दवाई खानी है, चाहे वो एसिडिटी की ही क्यों ना हो। तो एडिक्शन के लिए तीन चीज है, आप अच्छा कैसे फील करते हैं, जब आप लय में होते हैं। तो पहली बात वापस से, तीन चीजें वापस से लेके आ रहा हूं, जो पहले समझाया था उसको अब एडिक्शन के टर्म्स में डाल रहा हूं,
जब आप डांस करते हैं तो अच्छा फील करते हैं कि नहीं? जिनको पसंद है डांस अच्छा फील करते हैं, वही काम करते हैं तो थक जाते हैं। When you do things in rhythm, जब आप लय में काम करते हैं तब आपको अच्छा फील होता है। मैं आपको हैप्पीनेस का डेफिनेशन दे रहा हूं, जिसे आप हैप्पीनेस कहते हैं उसका मतलब क्या होता है? लय में आ जाने का मतलब हैप्पीनेस होता है। तो आप कोई भी काम को लय में करेंगे, गीत गाएंगे आप लय में करेंगे, इसी को सुर कहते हैं। तो आपके शरीर में अगर रिदम होगा तो आपको अच्छा फील होगा, आपके शरीर में स्ट्रेंथ होगा तब आप इरिटेटेड नहीं होंगे, आप एक्सेप्टिव एक्सेप्ट करेंगे, आपका चीजों पे कंट्रोल होगा, आपका देने पे कंट्रोल होगा, एक्सेलेशन पे कंट्रोल होगा। तो स्ट्रेंथ बैलेंस रिदम तीन चीज बढ़ा लीजिए, एडिक्शन की जरूरत नहीं पड़ेगी। केवल क्योंकि आपने बहुत सालों तक कुछ किया है, कुछ लिया है, तो एक झटका एक संकल्प केवल, पहले कुछ समय तक कुंभक कर लीजिए, उसके बाद एक संकल्प, एक दिन का बस संकल्प आपको चाहिए, मुझे टच नहीं करना, ये आप निकल जाओगे। बहुत आसान है, इसके ऊपर मैंने बहुत एक्सपेरिमेंट किया हर तरीके के एडिक्शन के ऊपर, और ये देखा कि आप आराम से निकल सकते हैं। अब ये जो बात मैं कह रहा हूं ये आपकी मानसिक स्थिति है, वापस लेके आ जाइए कि एनी काइंड ऑफ मेंटल डिजीज, डिप्रेशन का मतलब क्या है? आप अच्छा फील नहीं कर रहे, डिप्रेशन का मतलब यही है ना, आप अच्छा फील नहीं कर रहे, तो आप कोई ना कोई बहाना ढूंढेंगे अच्छा फील करने के लिए, मगर फिर भी आपके शरीर में शक्ति नहीं है तो आप कुछ भी कर लो, ऊपर से दवाई खाओगे तो आपका शरीर ऐसे ठप हो जाएगा जैसे वो उठ भी नहीं पाएगा, आपकी हालत और खराब हो जानी है। नींद नहीं आ रही, नींद नहीं आ रही। अब एक एग्जांपल दे रहा हूं, इतना सिंपल, इतना अच्छा एग्जांपल है, सभी को समझ में आए, एक भी इंसान ऐसा नहीं है जिसको नहीं समझ में आएगा। यहां आप एक गाड़ी में ट्रेवल कर रहे हो और साथ में वो गाड़ी का जो खंभा है उसको पकड़ के, ताकि वो हिल रही है गाड़ी, तो आप प्लेन सरफेस पर ट्रेवल करते हो, आप छोड़ भी देते हैं ना, उसको पकड़ने की जरूरत नहीं क्योंकि आप बैलेंस में है, तो आप छोड़ देते हैं। जैसे ही उबड़ खाबड़ जगह आई आपने पकड़ लेना ना उसको, बहुत तेज पकड़ लेते हो। अब एक बात मुझे बताइए, नींद आने के लिए चाहिए क्या आपको? आपको अपने आप को छोड़ना पड़ेगा ना भाई, अपने आप को, नींद एक छोटी मृत्यु है, एक टाइम पे बड़ी आ जाएगी। रोज एक मानव जो है मृत्यु को प्राप्त होता है, मृत्यु इतनी जरूरी है कि नींद नहीं आए तो ईश्वर भी आ जाएंगे ना, तो आप एक ही चीज मांगेंगे उनसे, भैया नींद आ जाए मुझे, तो मृत्यु इतनी जरूरत है, इतनी जरूरी है। किसी को पकड़ना जरूरी है तो छोड़ना भी जरूरी है। तो आप अगर खतरे में होंगे, रिस्क में होंगे, तो आप अपने शरीर को, अपने माइंड को, जिसे आप माइंड कहते हैं, सोच को आप छोड़ेंगे क्या? खतरा है, उबड़ खाबड़ धरती है, बीमारी है आपके शरीर में, लय नहीं है, तो आप छोड़ नहीं पाएंगे। कुंभक करना शुरू कर दें, आपको पता भी नहीं चलेगा किस समय नींद आ गई, और घोड़े बेच के सोएंगे, घोड़े बेच के सोएंगे, क्योंकि आपके अंदर स्ट्रेंथ नहीं है, बैलेंस नहीं है, तो आप छोड़ नहीं पा रहे अपने आप, पकड़ के रख रहे, सोचे ही जा रहे हैं। शरीर ऐसे फंक्शन कर रहा है विच इज लाइक नॉट इन रिदम, इसीलिए नींद नहीं आ रही, इंसोम्निया हो गया। तो इससे आप निकल सकते हैं। अच्छा, एक एक्सपेरिमेंट करें, मुंह खोलिए और सोचने की कोशिश कीजिए, मुंह खोलें और सोचने की कोशिश करें, ट्राई टू थिंक, मुश्किल हो जाता है ना। मैं आपको 10 चीजें बता सकता हूं जिससे आपका सोचना एकदम से रुक जाए। किसी पॉइंट पे फोकस कीजिए, फिर सोचने की कोशिश कीजिए, सांस रोक लीजिए और सोचने की कोशिश कीजिए, नहीं कर पाएंगे। तो अगर आपके दिमाग में लगातार चक्की चल रही है, रुक नहीं रही है, तो कुंभक तो करना ही पड़ेगा, बड़ा सिंपल है, कुंभक करना पड़ेगा और वो रुक जाएगा। मेंटल इश्यूज 100% निकल जाएंगे, चाहे कोई भी हो, डिप्रेशन, एंजाइटी, बाइपोलैरिटी, स्किजोफ्रेनिया,
स्किज़ोफ्रेनिया, अटेंशन डेफिसिट हाइपर एक्टिविटी डिसऑर्डर, अरे नामकरण संस्कार करने में फिरंगी बड़े तेज है, ठीक एक भी नहीं करते। कौन से डायग्नोसिस से आप ठीक हो गए बता दीजिए, इतने इतने बड़े बड़े नाम होते हैं प्रोनाउंस नहीं कर सकेंगे, लेकिन आपको बोलेंगे नहीं ठीक तो होता ही नहीं है, मगर ये बोलेंगे नहीं, ये बोलेंगे भी नहीं, सच्चे भी होते तो भी समझ में आता, मगर ये भी नहीं बोलेंगे कि ये ठीक नहीं होता, बोलेंगे ये दवाई खा लो जी। तो ये समझिए कि ये क्यों होता है, अगर आप समझेंगे तो आपको भी मालूम है इसको ठीक कैसे करना है। सर रेस्टलेस लेग सिंड्रोम्स क्या होता है, मेरे मसल्स मुझे ये तकलीफ दे रहे हैं, रेस्टलेस लेग सिंड्रोम। रेस्टलेस लेग सिंड्रोम, रेस्टलेस लेग सिंड्रोम, रेस्टलेस क्यों हो रहा। अच्छा आप इसको ऐसा समझिए कि आपके अंदर जब एनर्जी कम होती, जब वीक फील करते हैं तो आप स्थिर नहीं रह सकते, आप स्टेबल नहीं रह सकते, ये चीज आपको समझ में समझना पड़ेगा। जब एक इंसान बहुत ज्यादा हिलडुल करता है, यानी एक जगह स्थिर नहीं बैठ पाता, इसका मतलब उसकी एनर्जी कम है, ज्यादा नहीं है। आप क्या बोलेंगे, ज्यादा एनर्जी नहीं, नहीं ज्यादा नहीं है, कम है। जब एनर्जी कम होती है तो एक इंसान रेस्टलेस होता है। किसी योगी को 4.5 घंटे स्थिर बैठना पड़ता है, उसे समाधि कहते हैं, उसके लिए वो डेकेड्स दशकों तक अपनी एनर्जी बढ़ाता, तब जाके वो 4.5 घंटे स्थिर होकर बैठ सकता। तो अगर आपका मेटाबॉलिज्म ठीक नहीं, दोबारा से आ जाते हैं, मेटाबॉलिज्म के दो प्रोडक्ट, ठीक है, आपके शरीर में चय अपचय के दो प्रोडक्ट, प्रोटीन और एनर्जी। देखिए ये अच्छे वर्ड नहीं है प्रोटीन कहना, क्योंकि प्रोटीन मतलब सब कुछ डिस्क्राइब नहीं करता, फिर भी आसानी के लिए, क्योंकि आपकी ट्रेनिंग इन्हीं शब्दों में हुई है तो मैं इसके लिए बोल रहा हूं, आपके मेटाबॉलिज्म के दो प्रोडक्ट एनर्जी, ग्लूकोज, प्रोटीन। अगर ग्लूकोज आपके शरीर में ठीक से नहीं बन पा रहा तो डायबिटीज, प्रोटीन ठीक से नहीं बन पा रही तो थायराइड। समझ में आया, कितना सिंपल है कि आपके शरीर में ग्लूकोज नहीं बन पा रहा तो डायबिटीज, प्रोटीन नहीं बन पा रहा तो थायराइड। अब हर एक को डिटेक्ट नहीं होगा डायबिटीज, लेकिन एनर्जी नहीं बन पा रही, ग्लूकोज नहीं बन पा रहा, ये ज्यादातर लोगों में होगा। तो आजकल के बच्चों को देखिए, वो कोई भी काम करेंगे कैसे करेंगे, बैठने की भी क्षमता नहीं है ना, लेट जाते हैं बेचारे, वो फोन पे ही देखते रहते हैं, एनर्जी कम है, तो उनको हाइपर एक्टिविटी डिसऑर्डर हो जाता, मेटाबॉलिज्म बचपन से ही कमजोर होता जा रहा है, क्योंकि वही लीवर कमजोर हो रहा है। 6 लेवल पे मेटाबॉलिक, जिसे हम कहते हैं बल, षड बल, देह बल, धातु बल, दोष बल, अग्नि बल, मनोबल, ओजस बल, 6 बल होते हैं आपके शरीर। कोई एजुकेशन सिस्टम इनको बढ़ाने का काम करता ही नहीं, आपको सिखाया नहीं गया इनको बढ़ाएं कैसे, बीमार करने के सारे उपक्रम है मगर आपको संभालने के तो कोई उपक्रम है ही नहीं। तो आपकी अब मेटाबॉलिज्म वीक हो रहा है, एज के साथ भी होता है, एज के साथ भी होता है, मगर प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए, इंसान मानव को डिजाइन ही ऐसा किया गया। तो एनर्जी कम हो गई। दूसरी बात, कोई चीज मेटाबोलाइट्स जो प्रोटीनियस फैक्टर्स हैं वो ठीक से नहीं है तो आपके मसल में रीजनरेशन नहीं होगी। अब क्या होता है कि कई लोगों के कमर के नीचे ज्यादा प्रॉब्लम आती है, कई लोगों को इस रीजन में बिटवीन कमर से ऊपर छाती से नीचे, कई लोगों को छाती के ऊपर सर्वाइकल आएगा, कई लोगों को फ्रोजन शोल्डर आएगा, माइग्रेन आएगा, सिर में पेन आएगा, इस तरीके की चीज आएंगी, कुछ लोगों को नीचे आएंगे घुटनों का दर्द आएगा। तो वो किस पर डिपेंड करता है, आपकी प्रकृति के ऊपर, आप वात प्रकृति के हैं तो कमर से नीचे ज्यादा प्रॉब्लम आएगी, पित्त प्रकृति के तो एसिड या फिर IBS इस तरीके की प्रॉब्लम आएगी जो कि बीच में है, और ऊपर फिर कफ प्रकृति के लोगों का, और इसका परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन भी है। तो नीचे आ रहा है तो वात प्रकृति हो गई पहली चीज, उसकी वजह से मेटाबॉलिज्म वीक हुआ, एनर्जी कम बन रही है, मसल रिजुवेनेट नहीं हो रहे, कहां पे असर आ रहा है, कमर से नीचे की तरफ में आ रहा है। इलाज क्या होगा, इलाज क्या होगा, अगर आप कमर के नीचे के हिस्से को थोड़ा स्ट्रेंथ दे दें, थोड़ा स्ट्रेंथ दे दें, और सिंपल इलाज मैं अभी भी बता देता हूं आपको, मगर वो पूरा इलाज नहीं होगा, जस्ट
लीपापोती होगी, ठीक है, क्योंकि इतने टाइम में तो लीपापोती ही बता सकते हैं। तो अगर आप अपने पांव को सांस लेके पांव को टाइट करें ढीला करें, टाइट करें ढीला करें, टाइट करें ढीला करें, सांस लेके थोड़ा रोक के ऐसा करें तो भी आपको रिलीफ मिल जाएगा, मगर आपका मेटाबॉलिज्म इससे इंप्रूव नहीं होगा, है ना। फंडामेंटली उस पर काम करना पड़ेगा, पूरे शरीर पे काम करना पड़ेगा, क्योंकि आपका लीवर जो है बिना हार्ट के काम नहीं करता, आपका हार्ट बिना किडनी के काम नहीं करता, आपकी किडनी बिना नर्वस सिस्टम के काम नहीं करती। तो ये सब सब एक साथ काम करते हैं, इनको अलग अलग नहीं देखा जा सकता। तो जब तक आप पूरे शरीर को रिजुवेनेशन, एक होलिस्टिक ट्रीटमेंट जब तक नहीं होगा, तब तक आपकी प्रॉब्लम जड़ से नहीं जाएगी, लेकिन इमीडिएट रिलीफ मिल सकता है कुछ चीजों से, ठीक है। तो इस तरीके से जो ये रेस्टलेस लेग सिंड्रोम ना, ये बहुत ज्यादा आ रहा है, ये बच्चों बच्चों को भी आ रहा है, क्योंकि अगेन वापस जड़ पे आ जाइए, आपकी गारेपत्य अग्नि या जठर अग्नि वो ठीक नहीं है, अग्नि 12 तरीके के आपके शरीर के अंदर होते हैं, वो गड़बड़ होते जा रहे हैं, ठीक है। कुंभक से उनको हम इंप्रूव करते हैं। ओके, नेक्स्ट व्होएवर वांट्स टू आस्क द क्वेश्चन कैन आस्क, दिस विल बी द लास्ट क्वेश्चन, ये आखिरी है। हाँ बोलिए स्वामी, मुझे ऐसे भी उसके साथ साथ यूरिक एसिड जो मैंने रेस्टलेस लेग सिंड्रोम का बताया वही पेशेंट हूँ मैं, और उसके साथ मुझे यूरिक एसिड एक्सेस होता ही है। हाँ हाँ, तो वो वहीं पे आ गया ना, वो मेटाबॉलिज्म वीक है, लिवर पे असर है, वो तो आ ही गया। तो आप अगर करेंगे कुंभक ना, आपको हर एक चीज में फायदा मिलेगा। हाँ सुभाश्री, बद्रीनाथ अनम्यूट करके पूछिए, अनम्यूट कीजिए, वो लाल लाल जो माइक का बटन है उसको दबाना। हाँ बोलिए। नमस्ते, I have enrolled in the program. I'm very happy to join this program. But I want to know, kumbhak practices mein stiffness will come and back pain issues will come if I'm doing a lot of breathing. So how do I balance that? It is not about breathing. See, one of the thing is stiffness comes because of lack of heat. So if the metabolic heat of your body is weak, then stiffness will come. Otherwise, if you have more heat in the body, your joints will be very loose. So it depends on person to person. There are people whose joints are weak or loose, and there are people who their joints actually become very stiff. So in case of stiffness, it is basically lack of metabolic heat of the body. Now what you can do is, when I'm saying it is breathing, no, it is just not breathing, but breath is involved in everything that we do. So even though we are living our life, but see, behind, breath is involved. So in our program also, we teach basically three things. Anganyasa, so there are certain pressure points in the body, which has to be, or the movement, there has to be a movement around that pressure point in a particular manner. But breath also gets involved in that. The second thing is Hatha Vinyasa, which is again body movement, but along with your breath. The third part is Kumbhak therapy, which involves purely breath hold in a particular manner. So for example, if we want to impact your liver or rejuvenate your liver, then the ratio of Kumbhak has to be 1:1:4. One count inhalation, one count hold, four count exhalation. So it is not a lot of breathing, but done in a particular manner. It is not even hold. You are holding just for 1 unit. You are exhaling for 4 units. If you want to rejuvenate kidney, then 4 units of inhalation is needed. 2 units of hold only. So the kumbhak is less than inhalation. So kumbhak involves inhalation and exhalation. Also, usually in Yoga Kalachara, Kumbhak is used to come out of what you call as life, the process of life, or mukti, for moksha, for samadhi. In Yoga Kalachara, Kumbhak is used to dissolve certain things. But here we are using Kumbhak to actually rejuvenate something.
to actually get into life better, to experience better life. It has to be directed to a certain point in a certain manner. That is why I'm saying it is a complex subject. Just for the sake of simplicity, I've picked up certain points and try to make you understand what is it. You can also do this experiment wherever there is a stiffness. Wherever there is a stiffness, if you just put a little heat, the stiffness will go away for a little while. Or what you can also do is do a little breath hold for some time and try to see if the joint has become flexible or more stiff. You'll see the joint has become more flexible. So I have been a Hatha yogi at some point of time in my life. And Kumbhak, actually, I did a lot of experiments through Kumbhak where I tried to make myself flexible after inactivity for a certain period of time. And I saw the moment I do Kumbhak and then Hatha asanas, all the asanas, my body becomes more flexible. So in that sense, Kumbhak will immediately address your stiffness. It will not create more stiffness. If your body becomes cool, it will become stiff. If your body has more metabolic heat, it will become warm. One more question, Guruji. I was doing Hatha Yoga. Well, last month only I stopped because of my booster shot. I got rheumatoid. So I'm still not able to put my left knee on the floor, but I'm doing all my other... What I want to know is, can we do Kumbhak sitting or standing? Because I get back pain by doing a pranayam for more than 1 hour. So, Can this program help me? For all the people, there will be a lot of people who will not be, whose body is not that flexible or it's very difficult for them to do the Hatha Vinyasa practices. So when we teach these three things, we always say the Hatha Vinyas can be, you can stop Hatha Vinyasa and do it later on when you become flexible. So the first thing, the first practice, which is Anganyasa, it can be done sitting, and there are certain, we also call it Marmanyasa. So there are certain positions where you open your legs and you can do sitting on a chair, even standing. There are certain things which you can even do standing. There are practices, there are customized practices also we give, which can be done standing also. But what we say is, you always take a little rest in between. So the practices are designed in such a manner that one, for a period of time, you do one particular kriya and take little rest. Do another one later on. Or you can distribute it across the day also. Because it is designed for all the people who have trouble or they have certain disease. So it has to be done in a manner where it is comfortable for that person. This is what we say in the program. So even though somebody has difficulty in sitting at one place for a long period of time, you need not do it for a long period of time. Do it for a while, relax, you can walk, do the next practice. And you can even drop the Hatha Vinyasa that I said, Hatha Vinyasa practices for the time being till your body allows it. But these two things, Anganyasa and Kumbhak therapy, can be done by anybody, even if somebody is not able to sit properly. I'm saying intermittent sitting, relaxing. If you can't do even that, we will suggest you what you can do lying down. And once you gain the strength of sitting, then you start doing it sitting. And once you gain the strength of standing up and moving your body and your joints gain the strength and flexibility, then you can do Hatha Vinyasa practice. Thank you. So with that, we'll end this session. If you have any other question, please put it in the chat box. Chat box mein dal sakte hain. You can put it in the group you are a part of. WhatsApp group mein bhi dal sakte hain. Aapko uska answer milega. For joining the webinar, aapka bahut bahut dhanyawad. Thanks a lot for your
फ्यूचर लाइफ, आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं। इसके साथ ही हम इसको खत्म करेंगे। थैंक यू सो मच स्वामी जी एंड ऑल द पार्टिसिपेंट्स फॉर जॉइनिंग अस। गुड नाइट, स्टे वेल, स्टे हेल्दी।